the algo trader. Then you have a profit, stop loss, trading range, ceiling rates, max quantity, profit log. These are the some of the features in the algo trader. You have a more than 30 free innovative strategies which are available through a PowerPoint presentation. And this is the new thing. Algo trader is a tool, not a strategy. No SEBI violation. I will discuss further in my next slide. No need to pay money for learning any strategy or attending any seminar as per our tradition. So the launch of Algo Investor for Zerodha and Finvisia for long-term investment. This is not a trading product. This is a long-term investment product, which we are launching today. Complete 100% automated trading solution. And this is a Zoom webinar. So this is the first is our disclaimer, which we have to disclaim in any presentation or any webinar. So now, first we'll discuss whether Algo Trader is violating SEBI rules. This is the talk of the town right now. The Friday only the SEBI has released the circular, and it says that many unregulated platforms are offering investors algorithmic trading services facilities to automate their trades. Strategies are being marketed with claims of huge return on investment along with ratings assigned to the strategies and claim that similar returns would be earned in the future. Now, what I'm asking from the members here, ki, do you think the algo trader is violating as far as the circular is concerned? What are your views on this thing? Before I say my side of the story, what you think, ki, is the algo trader is violating SEBI rules? Now, this is the SEBI rules right now. And this is also not a rule. SEBI is contemplating to come out with the guideline or come out with the regulation that every algo trading platform has to be registered with the SEBI. They are still discussing through a paper. Still the discussions are going on. The regulations have not come, but they have issued this cautionary notice, or you can say advisory, on last Friday. So what are your views? Do you think it's a violating? Is the algo trader is violating SEBI rules? Can somebody say on this thing? Ram? Yeah, no, algo is not violating SEBI rules because, you know, what SEBI wants to say that some algo, which they are referring SEBI, they are promising huge returns in future. This is what is underlined. Whereas our, we are never telling that, you know, today you give us 1,000 rupees and tomorrow we'll get 10,000 rupees or whatever it may be. It is only the automation of the system. So what you read out, we are not thinking that any line of that SEBI's surplus is trying to bar or stop automation of the trades. But only thing their concern is in the name of huge returns in the future. So if we do not comment on the returns in future or even in present, then SEBI is not worried about it. So this Excellent. And any other view from anybody else? Yeah. Yeah, one more thing. You are not giving any rating for any strategy and claim. Definitely. You're not doing that. Yeah. The rating, there is no such rating system. Actually, what is happening is that some platform, they give around 50 to 100 the strategies are available. And then any of those strategies you can use, and then you have to pay the money as per the strategy. What is the return you are getting? Those have to be paid. So their ratings are there. What we are worried right now, and this question was raised even in our equity group also, ki, are we violating SEBI guideline in the algo trader? That was the issue. So I am just asking the member, what are your views? Are we violating the SEBI guideline, or should we stop this algo trader? In my view, it's a third party platform, no, sir. It is not linked with Finvisia or Zerodha or Hipaisa. It is a third party platform. So there is integration between the algo service what we are providing. Uh-huh. We are a third party platform. So no control should be there from SEBI side, what I presume. We are not third party, no? How we are third party? Third party means you trade on my platform. Those platforms which provide complete end-to-end solution. Hmm.
So we are not providing complete end-to-end solution. Right. We are providing some, we are providing just strategies which are nowhere associating profit or losses associated with it. Here also the small difference, the strategies are provided personally by me. Algo Trader is not providing any strategy to you. Algo Trader are my personal, which I am using it. I am just sharing my strategy with the member. If you want to use, you use. You don't want to use, yes, don't use it. And there is no money, is being demanded. Perfect. For using those strategies, correct? The strategy is a totally different part. The issue here is the Algo Trader itself is a violation or not. That is a question mark. Algo Trader is a basically algorithmic trading. Is it a violation or we have to get it registered through a CB? That is the moot question here right now. Are we doing any violation? I believe, sir, we are not doing any violation here, because what SEBI is referring is to algorithmic trading. We are not providing any algorithmic here. It is simple automation of the trades. Instead of placing myself, it is the algo which is placing all the orders, and that's all. So there is no algorithm. You are 100% right. So I will say now my points. Number one, Algo Trader is not using any of its own platform. Matlab, it is not like that that members are coming to our platform, or we have made any platform or any website where you have to put the order and then everybody has to come to that particular platform and then place the order and trade. It is not like that. Correct? Invariably, all the algo trading strategies which are being marketed or which are sold in the market, you have to go on their platform, whether it is LIS Blue or whether it is the TradeTron or anybody. You have to go to their platform and then you have to trade. So those are algorithmic trading. So Algo Trader is not using, number one, any of its own platform, number one. Number two, Algo Trader is a tool and not a strategy. We are providing you Algo Trader as a tool. We are not saying that Algo Trader is a strategy and it is going to make money. It is going to make X money or X times of money or rating or something like that. It is just a tool. Now let's see, how is a tool? It is just a tool to place order through API server provided by the broker. API server is not owned by us. API server is provided by the broker. That is a Finvasia. It is exactly similar to the desktop terminal or web or mobile based application provided by your broker. So your broker, whether it's a Finvasia or Zerodha or anybody, he is providing three server to everybody. Any customer can use the three of their server or maybe their infrastructure. One is your mobile based server. Second is your terminal. Third is your web based terminal. And fourth is your API server. So out of the four API server provided by the broker, you can trade any of those through those. So then how it is a violation of SEBI guideline? Your broker is giving the API server and you are using that API server. Now this tool, Algo Trader, is just connecting you to the API server. Nothing else it is doing it. It is just connection between the tool. Well, a tool is connecting your laptop to the API server, which is very similar to the desktop terminal or maybe the web application or maybe the mobile also. They're also the same, exactly the same work is going on. So we can safely say that we are not violating SEBI rules. It is just a tool to place the order. Convincing. It is an interface. That is what I'm talking about. You have a desktop terminal is one of the interface, whereby your web application, the Kite application, or maybe the Shunya application is one of the interface. Then mobile is also the third interface, and the API server is the fourth interface. So it is not a platform. The problem, what has happened mainly because the TradeTron and the strategy providers, algo strategy provider, they are forcing them to use their own platform. So they know everything about you. They know about your trade. They know about your working capital. They know about your, what are the risk profile you have, what are your stop losses, everything they know. But here, everything is confidential.
You only know about your trades. You only know about your stop loss. Nobody can know ki what stop loss you have provided, what profit target you have put, what trades you have given. It is 100% confidential to you only. Exactly similar to the, you may be telling your broker will be aware. So your broker will be certainly aware, because even for the your desktop terminal or web or mobile base, when you're placing your order, your broker will come to know. But you tell me how many times broker has used this this thing. Okay, Jirodha maybe he's having a say 10 lakh customer. He may compile the data and then he may take a decision. So that issue is everywhere. But as far as the outside world will not come to know, except the Jirodha or except the Virgin Asia, what stop losses you are providing. So it's exactly same. There is no difference. That is what I wanted to say. Now, no return is guaranteed in AlgoTrader. Now, AlgoTrader is not telling you that it will give a return of 10% or 15% or 1% or 1,000 rupees or 1,500 rupees. There is no guarantee. Because it's just placing orders. Now, return will totally depend on the input values put by the member in the Excel file or in the Google Sheet as per his outlook. Now, whatever your outlook, you want to put 1 paisa as a setup, you want to put a 5 paisa as a setup or 5 lot, 1 lot, it is entirely depending on you. Entirely depending on what risk profile you have, what the maximum number of lots you are keeping, then how can we say that AlgoTrader is guaranteeing? AlgoTrader is simply placing one buy and sell order. That's all. It's just a tool which is placing the order and nothing else it is doing it. And then finally, the return will depend upon the stock movement and the number of expiries have taken place. Now, if someday your currency moved by 10 paisa, then there will be less number of square off. If there is a move 30 paisa, then maybe a more number of square off. Nobody knows. So absolutely, there is no guarantee. So in my opinion, I strongly feel that AlgoTrader is not violating SEBI rules. Do you agree with this? I have a small observation here, critical, of course. Yeah, tell me. That earlier, in all your that YouTube and also that Zoom, you were mentioning about, please earn 4 to 5% returns easily. Yeah. So some such things were there. You need to be careful about it. Yeah. So those YouTube videos, I have removed it because I had received one reference from one member that you are trying to fool the customers. That is what he claimed to me. And then after that, he deleted his comment also. He sent a comment and they deleted his comment also because I wanted to interact with him. But then I got a caution. Let us not indicate very high number. It is possible. So then I removed that audio also, that video also from the YouTube. And now I'm restricting to that percentage guaranteed, all those type of return things. Because when you are succeeding in any product now, on where you have a success, then you have a lot many enemies, or you can say a lot many persons are observing you. And they are trying to find out anything you are doing wrong, they may refer the matter to SEBI or maybe some regulator. So let us be careful. So that is what we have taken a conscious decision that we will not say that you will get so much of a guarantee. Because in any case, though, there is no guarantee. Because return will depend on what the values you are putting it, what the maximum thing you are putting. I may be getting high return. You may not get, because my trading capital may be different. Your trading capital may be different. So basically what I feel we can say AlgoTrader is not violating. Any other views anybody has? Kotariji, this is Srinivasan. Yeah, bole Srinivasan. Okay. AlgoTrader, Algo naam se SEBI ka problem hai. Aap ye nahi kar sakte. Trade assistance, aisa kuch naam. देन आप कैसे भी ये असिस्टेंट ही कर रही है ना, ये अल्गो तो नहीं है ये. सो इसलिए ट्रेड असिस्टेंट और नाम चेंज करने में कुछ है, देन तो अल्गो के नाम पर प्रॉब्लम है. वी कैन यूज इंस्टेड ऑफ अल्गो ट्रेडर, वी कैन यूज एज ऑटो ट्रेडर, अदरवाइज ऑटो ट्रेडर और ट्रेड असिस्टेंट ऐसा कुछ है. Yeah, that can be used. Even my son, who is working in US in a major IT company, he also objected the using the word Algo. He said that today Algo is being used in everything, whether it's a Netflix or whether it's Amazon or whether everywhere. So, why you are using the Algo word at all? So I am also considering whether the Algo word should be there or not. So that we'll deliberate in the group and then we'll see whether we can remove this Algo word at all, totally from the system. Let's see. PV, you want to say something? PV?
Okay. I think a very good. I mean it's a seed for thought actually. So we'll have to look at it. We have to look into it, whether this algo should be used or not. But why I wanted to use the word algo, because as an individual investor, I always used to envy these FIIs and the DIIs who used to use the algo trading. And I always used to say, when they can use the algo because they have a huge infrastructure or they have a lot of money available, why I cannot use it? So when we come up this idea, our idea was this, ki this algo trader should be available to everybody. Every retail person should be able to use this algo trader through his laptop. That was our idea. So that is the thing. If you change the name, then again, it's a thing. We have to discuss on this thing. But basically every retail investor or every Indian investor, they want to use the algo trading because they are really obsessed with this word algo. Boss, today SEBI has not worded the guidelines. Fine, now tomorrow we also come under their purview, then we may have to take the registration, right? What? Here, I feel this, the word platform makes very important. So when we are using from our desktop and not using from some common platform, if that solves the SEBI's caution, I think then you should be okay, whether the algo or this thing. You're right. But suggestion was also good that we can remove this word algo totally. Then at least then nobody can say that we are using. But at the same time, everybody want to use the word algo. Everybody want to have algo trading because algo is something like that everybody doing it. Particularly all this major player, they are using it algo. So why a retail investor is not able to use the algo? That was our whole concept when we launched this algo trader. So we had enough discussion on this thing. Now we'll proceed further. Now the major issue is the chain reaction is like a sharp razor. You must remember we have the razor system earlier. Now today though we are using that use and throw type of razor, but earlier we used to use the real razor. And that razor used to so sharp that you will get a blurred, your finger may be cut or you will get a small cut here and there and there will be a blood coming and you will not come to know. The chain reaction is also like a sharp razor. Let's see how. Chain reaction concept used in algo trader is exactly similar to a sharp razor. Now, uncontrolled chain reaction can lead to heavy losses in case of one-way movement of stock. This is what we have realized during initial 2 months. Initially, there was no control. And we have incurred losses whenever there was a one-way movement. Even sometime I've seen a loss of even 10,000 to 20,000 to 25,000 in case of currency. Because there was no control. And the chain reaction used to consume my quantity very fast. So uncontrolled chain reaction can lead to heavy losses. Uncontrolled chain reaction can consume your max quantity very fast, resulting in very poor average buy or sale price in case of one-way movement. Because suppose you have kept quantity as 50 in case of currency, and you are keeping say 1 paisa or 2 paisa as the setup. Your quantity will be used very fast because of the initial intraday movement. Then you will say by the 10 paisa, your entire 50 quantity is used and the currency is still moving from the 10 paisa towards the 50 paisa. So this was a major problem in case of uncontrolled chain reaction. The third issue was the user cannot estimate his average buying or selling price in case of again one move movement in advance before starting the algo trader. These were the issues with the uncontrolled chain reaction. Well, I don't know when my maximum quantity is going to be used, within 5 paisa or 10 paisa or 15 paisa. If I ever say quantity of 50, max quantity is 50. I don't know when my quantity will be consumed and then what will be my average price? Should I hedge my position and how to hedge my position? Because suddenly the position will become short to long or long to short because of the chain reaction. So these were the three major issues which forced us to do a real R&D work. How we can control this chain reaction. Then another one more issue was there, that is the multiple trigger of stop losses. If one stop loss is triggered in case of multiple rows may result in huge buying and selling leading to huge losses. And this has happened with me. We were not using this control chain reaction. It was earlier uncontrolled chain reaction.
One day you will not believe I had my algo trader bought something like 10,000 lots of currency, or you will say till my the trading capital was used, it went on buying because there were multiple ticker of stop losses because there were five rows were there and each row started multiplying and then it was a huge problem. So if there is no your chain reaction is uncontrolled, this all can happen. These are the major issues. Now, after intensive R&D, really, I will say the PV has really worked so hard on this thing. I gave him a target, I will not allow this thing to happen. The uncontrolled chain reaction has to be done something, so that we have to come out with a solution. And then finally, what we have started now, this AlgoTrader, AlgoTrader Prime, and AlgoTrader Cloud, all the three we have started using the advanced logic, and that's a trade secret. That we are not disclosing to others how the coding is done by him to control the uncontrolled chain reaction and triggering of multiple stop losses. Basically, to control this thing, two major issues. One is the uncontrolled chain reaction, and second was the triggering of the multiple stop losses. So now he has come out with this solution, or you can say advanced logic. Okay, now you are all the three options, whether you are using AlgoTrader Prime or normal AlgoTrader or cloud, this thing will not happen. So your net selling and buying quantity will always be directly in proportion to number of setups used in case of one-way movement. I have discussed this thing in my earlier webinar. But the sum of this was this thing, ki your net selling or buying quantity. Suppose you kept say the 50 as your max quantity. And that particular day, your currency is moved by say 10 paisa or 15 paisa. So your net buying or sell quantity and any time, it will be directly in proportion to number of setups used. Setup used, that means ki it has gone up to 10 paisa. Then 10 setups, suppose your setup is 1 paisa. Currency has moved up to the 10 paisa. Your max quantity was 50. So that means the 10 setups are used. You will never be short or long by more than 10. Now this is guaranteed now with this new logic. So you can control how much you are going to buy or how much you are going to sell and what will be the average price. Your average price will always be in your control, which was not there in when we are using the uncontrolled chain reaction. Now AlgoTrader will trade in such a way that your average buy price will always be either exactly average of number of one-way trades or lower in case of buying and higher in case of selling due to set of trades. The meaning of this thing, suppose you have a 10 set of 1 paisa to 10 paisa. So average of 1 to 10 is 5 paisa. So that means your buying price will be either the 5 paisa or lower. Yeah, it will be 4 or maybe 4.5 or 3 paisa, but it will not go more than 5 with the new logic. Similarly, in case of selling also, it will be either higher or the average. This is the guaranteed now. So that means you can control your trades now. Now this is a major change from what was the earlier uncontrolled logic, and now we are using the new control, uncontrolled was the earlier one, and now we have a controlled thing. Here only the thing was that your number of trades are less. Yeah. Yeah, tell me. Sir, can you please give us an example of this? The last but one one point. Which one? This AlgoTrader will trade in such a way, that one, Balan? Average. Yes. Actually, I had made a exclusive slide for this, and which I discussed in the last presentation. If you want to see the same trade, I can show it again. Then I have to close this one, and then I have to show that one. Should I close this one right now? I have that slide, particularly that slide, which I have included in my PowerPoint presentation. What I'm trying to say, ki suppose you have, for example, a UPL share, and UPL share started from 700. And suppose the UPL share from 700, it has gone up to the 750. And you have a set off of, say, 5 rupees. Okay. Because so that means ki maximum 10 trade it will take to reach 750, correct? Right. From 700, 705, 70, suppose this, the UPL is going only in one way direction. It is not coming down at all. It is going only one way direction. So from 700, 75, 710, 715, like that, it will go to 750, correct? So your average price is 725. Right. 700 to 750 divided by 10, you will get a 725. Now okay. It is guaranteed ki your price will be either 725
or higher, or higher always. It will never be less than 725. This is guaranteed in this algo trader now. That means ki suppose the two set offs have taken place that particular day, or three set offs has taken place. That means the price is going to 710 and again it come to 705. Sometimes given to 725, it has come down to 720. So you have taken two or three square off. So that means ki your average is increasing from 725, it increases to 726 or 727 or 728. But it will never be less than 725. Whereas in the earlier uncontrolled chain reaction, you were that 50 paisa, you should be consumed maybe in 5 rupees or 10 rupees only. So you were never had any guarantee ki that what will be your average buying price. Now you are getting this guaranteed. Ki bhai, your average buying price or average selling price will always be the middle minus something in case of buy and middle plus something in case of sell. Okay, understood. Thank you, sir. Are you clear now? Yes, yes. Now this is guaranteed. And this is the advanced logic, but he has used it. Earlier, it was not possible. Then we have an extremely powerful risk control measures in the form of a lower circuit price. Upper circuit, these lower circuit and upper circuit are not what are NSE or BSE, LC or LC. These are your own LC and UC. Whatever price you want to give, that you can put as a lower circuit or upper circuit. So your trade will not happen after LC or UC. Well, if chain reaction will not happen after the LC and UC, then you have a LTR and UTR. LTR is the lower trading range and upper trading range. The meaning of that thing is ki the chain reaction will be restricted only up to LTR rate. And after the LTR or UTR rate, after the UTR to UC, your chain reaction will not happen, only the pre-emitting will happen. The meaning of this thing, which others are not able to understand. Those who are trying to copy our thing, they are not able to understand what is the meaning of LTR and UTR. The meaning of LTR and UTR is ki the number one, LC and UC means ki this is the your ceiling price. Ki beyond this, so your trade will never happen. Suppose you have a UPL say 700 and 650 is your LC price, and then the price will never, your trade will never happen below 650. Now suppose you give it as 675 is the LTR. The meaning of this thing is up from 700 to 675, your chain reaction will happen. And from 675 to 650, only the buying will happen. So the advantage of this thing is ki when the price is going below 675, you are not selling that product again, because you are getting a rare chance that the product is, your rate is going below 675 to 650. So you want to take the advantage of that thing. So we have stopped ki the chain reaction will stop from 675 to 650. Is it clear to you? Anyway, up to LC are the two walls. Up to this, after these walls, you will never go beyond those walls. Number one, LTR and UTR will be up to the LTR or UTR, your chain reaction will happen. And beyond LTR and UTR, chain reaction will not happen, because on those particular range, I want to take the advantage of the price has fallen too much. So I don't want to sell my the whatever I bought at a very low rate. Yes, similarly, in case of, yeah. Okay. So, sir, if I understand it correctly, with taking your example of UPL, अगर अभी वो suppose 700 चल रहा है और मैंने LC रखा हुआ है 650, UC रखा हुआ है मैंने 750, और by any chance you know it comes down to 650, so जो existing जो orders लगे हुए हैं वे तो as it is रहेंगे, but further order place होना बंद हो जाएगा. नहीं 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 अभी आपका 700 पे चालू हुआ, ठीक है ना, और आपने 675 का आपने लाला LTR और आपने 650 का डाला है आपने LC, बराबर, करेक्ट. तो यानी कि 675 तक तो वो बाय सेल करता रहेगा, जब भी ऊपर नीचे गया 5-5 रुपए का ऊपर नीचे जाएगा बाय सेल करता रहेगा, ठीक है. अभी जब 675 से जब नीचे जाने रेट जाने लगेगा तो वो सेलिंग बंद कर देगा. क्यों बंद कर देगा, उसका मैं वजह बताता हूं मैं आपको. कि जब वो समझ गया सर, लॉस बचता रहेगा, उससे लॉस नहीं बचता रहेगा, आपका वो क्वांटिटी जल्दी नहीं बिक जाएगा. नहीं तो क्या होगा कि आपने वो 650 पे लिया और 650 में बेच दिया, 5 रुपए में हमने प्रॉफिट करके निकाल दिया. मैं चाहता हूं कि वो जो है वो प्रॉफिट तब निकलेगी जब मैं 675 के ऊपर आ जाऊं मैं. तो इसलिए हमने जो है ये सर, क्या बोले सर, उसमें लॉस के भी चांस है. लॉस के इसलिए चांस है, मान लो पहले मेरी कुछ बाई है जो से 740 की है या 755 की है, उसके लिए भी सेपरेट प्रोडक्ट है, उसके लिए अपन सेपरेट प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं.
अभी अपन जो है डे ट्रेडिंग का बात कर रहे हैं कि आज का जो मेरा सेटिंग था, जो मेरा पुराना बायिंग खरीदा हुआ है वो खरीदा हुआ, उसके लिए मैं सेपरेट स्ट्रेटेजी यूज करेंगे, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम मेरे को जो हो रहा था वो क्या हो रहा था, मैंने खुद पर्सनली ऑब्जर्व किया है कि अभी जैसे यूपीएल का था, अब यूपीएल आपका 700 से चला, ठीक है, 725 तक तो बाई सेल करता रहा, और 750 से जब वापस नीचे घूम के वो 740 पे आया, तो 745 पे उसने फिर से मेरा बाई कर लिया। अरे मैंने कहा 745 पे मेरा बाई क्यों किया, मेरा एवरेज तो 725 ही है। फिर से बोलता हूँ, देखो 700 से चला, 750 तक रेट गया, 750 तक रेट गया, तो मेरा एवरेज 725 आया, बराबर है, 700 से 725 का मेरा एवरेज आ गया। अभी वो 750 से घूम के जब 745 पे आएगा तो क्या करेगा कि वो 740 का फिर बाई ऑर्डर डाल देगा, लेकिन मैं 740 पे नहीं बाई करना चाहता ना मैं, तो इसलिए हम जो है यूटीआर और एलटीआर का कॉन्सेप्ट लेके आए कि भाई 725 जो मेरा एवरेज मिडिल वाला प्राइस है उसके ऊपर मेरे को बाई सेल ना करे, सिर्फ मेरे को सेल ही सेल करता रहे या मेरे को सिर्फ बाई बाई करता रहे नीचे जाए, तो आई एम हैप्पी विद दैट। मेरे को जल्दी से मेरे को स्क्वायर नहीं करना है, सो दैट वाज द रिस्क कंट्रोल व्हिच वी इंक्लूडेड हियर। सो दीज आर द मेजर डिफरेंस व्हाट वी आवर एडवांस। एक चीज मैं, जो आपने एलसी और यूसी जो हमारे सिस्टम से बनाते हैं ना सर, हम अपनी अपनी गूगल शीट में, क्योंकि वो मैच नहीं करता है स्टॉक एक्सचेंज के यूसी और एलसी, उससे करना भी नहीं, ऑर्डर करना भी नहीं, उसे अपने कराना भी नहीं है ना। नहीं सर मैं क्या कह रहा हूँ, जब ऑर्डर प्लेस करता है हमारा एल्गो तो वहां से रिजेक्ट हो जाते हैं कि आपका जो एलसी है वो उससे भी नीचे चला गया जो एलसी उन्होंने डिफाइन किया हुआ, ऐसा हो रहा है, तो कई ऑर्डर रिजेक्ट हो जाते हैं बिकॉज एलसी और यूसी जो हमने, तो आपके अपना रेट का 10% जो नीचे का डाल रहे हैं क्या, जो भी सर हमारे सिस्टम में हमने, अरे यार एलसी का रेट तो 10% तो शेयर गिरेगा तब जाके वो एलसी आएगा, ये एलसी तो इनवेरिएबली आता ही नहीं है, कभी भी नहीं आता है। नहीं सर जो हमारी पहली, मान लो हमारी पहली होल्डिंग है और वो मान लो एट एक्स प्राइस है, तो हम उसमें जब गूगल शीट में डालते हैं और उसके हिसाब से हम डिफाइन करते हैं, तो जो करंट का उस दिन का रेट होता है उससे मैच नहीं करता, तो समझ गया। हां तो उसके लिए अभी मेरा नेक्स्ट जो स्लाइड आ रहा है वो उसका सॉल्यूशन उस पर है, उसका सोल्यूशन मैं आपको आगे वाली स्लाइड में बताने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है ना। तो ये थे हमारे जो रिस्क कंट्रोल मेजर जो थे जो हमने एल्गो ट्रेडर में अभी डाले हुए हैं, ठीक है ना। एंड अगेन मैं लास्ट का जो मेरा है कि अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन में लेड टू हैवी लॉसेस। कोई भी अगर आप एल्गो यूज कर रहे हैं और उसमें चेन रिएक्शन में कंट्रोल नहीं है तो आपको हैवी लॉस हो सकता है। एंड ये जो हमारा जो अभी जो तीनों जो वर्षन अपने चल रहे हैं उसके अंदर कंट्रोल्ड है, आपको लॉसेस थोड़ा बहुत हो सकता है बट हैवी लॉसेस आपको कभी भी नहीं होगा, क्योंकि थिंग्स आर ऑलवेज इन योर कंट्रोल। ओके, नाउ आई एम कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, दैट इज द एल्गो ट्रेडर, एल्गो इन्वेस्टर। एल्गो इन्वेस्टर, दिस इज न्यू प्रोडक्ट। सो एल्गो ट्रेडर इज, ये मेरा ऊपर इज हैप्पी टू लॉन्च ए वन न्यू इनोवेटिव कॉन्सेप्ट बेस्ड ऑन द मेंबर्स रिक्वेस्ट। ये जितने हमारे जो काफी मेंबर्स ने बोला है कि जब ये भाटिया जी ने इसे बोला भी कि हमको ये प्रॉब्लम आ रहा है कि मेरा एलसी यूसी का प्रॉब्लम आ रहा है, ऐसे हमको बहुत से लोगों के रिक्वेस्ट आए कि यार ये आपके एल्गो ट्रेडर में ये एक इशू है कि हमारा एक तो वो बाइंग प्राइस से भी, हमारा बाइंग प्राइस ऊपर है और वो ट्रेडिंग मेरा नीचे चालू हो गया, तो ये सब इशू आने की वजह वाला ऐसा कोई प्रोडक्ट होना चाहिए कि ये सारे प्रॉब्लम को हमारा वो सॉर्ट आउट कर सके। तो इसके लिए हम एल्गो ट्रेडर, एल्गो इन्वेस्टर लॉन्च कर रहे हैं। सपोज You do not want to, एक जो नंबर वन जो कंडीशन आपका आता है, यू डू नॉट वॉन्ट टू ब्लॉक यूर ट्रेडिंग कैपिटल इन प्लेसिंग इनिशियल ऑर्डर्स विच आर नॉर्मली प्लेस्ड वेन एवर एल्गो ट्रेडर इज स्टार्टेड। अभी एल्गो ट्रेडर में क्या हो रहा है कि मॉर्निंग में वो दो ऑर्डर डालता है, एक बाई का और एक सेल का, और बाई और सेल का ऑर्डर जब जाएगा तो जब आपका कैपिटल होगा या आपका आपके डीमेट अकाउंट में शेयर है तभी आपके वो ऑर्डर जाएंगे, नहीं तो ऑर्डर आपके जो है ब्रोकर आपका कैंसिल कर देगा। So you do not want to block your trading capital. यार मेरे को तो trading capital मेरा use ही नहीं करना है, मेरा जो demat account में share है मुझे use ही नहीं करना है, फिर भी मेरे order जो है system में रहने चाहिए, तो ये एक आपका requirement है। So this is one of the requirement. Next requirement क्या है? You want to wait till your desired prices have reached which may be outside NSE lower and upper circuit rate. जैसे भी भाटिया जी ने बोला, PPT is not showing. हाँ, PPT नहीं आ रही है? It's not showing. नहीं. नहीं आ रही है सर, करेक्टली आ रही है, उनका इंटरनेट का कुछ इशू होगा, आपका इंटरनेट का इशू होगा। तो पहला इशू हमारा ये था कि मेरा ट्रेडिंग कैपिटल ब्लॉक नहीं होना चाहिए,
दूसरा मेरा रिक्वायरमेंट यह है कि मैं अपने ऑर्डर डाल दूं विच मे बी द आउटसाइड ऑफ द एनएससी इन एनएससी की जो लोअर और अपर सर्किट रेट है. दैट मीन्स कि एनएससी का अगर यूपीएल का मेरा सर्किट 650 है और मैं 600 पे ऑर्डर डालना चाहता हूँ, वो ये मुझे अलाउ करना चाहिए. तो ये एक मेरा नेक्स्ट रिक्वायरमेंट था. तो एनी बाय एंड सेल ऑर्डर इज रिजेक्टेड बाय द एनएससी इफ सेम आर आउटसाइड एनएससी लोअर एंड अपर सर्किट. अभी जो सिस्टम चल रहा है, अगर आपने कोई भी ऑर्डर जो डाला आपने, वो अगर सर्किट रेट के बाहर है तो वो अभी आपका रिजेक्ट हो जाता है. तो हमको ये वाला ये सिचुएशन हमारे को नहीं चाहिए. तो इसका एक सॉल्यूशन जो है आज की तारीख में क्या है, वो एक जीटीटी वाला है. गुड टिल ट्रिगर्ड कैन बी ए सॉल्यूशन टू अबव इश्यूज. जीटीटी ऑर्डर कुछ ब्रोकर प्रोवाइड करते हैं, जैसे अपना जीरोधा वाला आपको 100 दे रहा है, आपका फिनविशा भी अलाउ कर रहा है, ICICI डायरेक्ट वाला जो है आपका 45 डेज का देता है, मतलब अप टू 45 डेज यू कैन प्लेस ए जीटीटी ऑर्डर. सो डिफरेंट ब्रोकर्स हैव अ डिफरेंट सिस्टम टू प्रोवाइड द जीटीटी. उसके अंदर ये वाली सारी कंडीशन आपकी मीट हो जाती है. नाउ सपोज यू वांट टू प्लेस 100 और 500 जीटीटी ऑर्डर. भाई मेरे को तो 500 जीटीटी ऑर्डर डाल के रख देने का है कि भाई एनएससी 500 स्टॉक जो है कभी भी जो है, मतलब मेरा वो 500 का स्टॉक 30% गिरे तो मेरे को 5 शेयर खरीदना है. सपोज यू वांट टू प्लेस 500 जीटीटी ऑर्डर. तो ये, और उसमें कोई टाइम लिमिट भी नहीं हो, कभी भी हो, 1 साल 2 साल 6 महीना 10 दिन, इवन 5 साल तक की मेरी लिमिट हो, जब भी वो 30% रिलायंस वाला शेयर गिरे मेरा रिलायंस खरीद लेना. ये आज की तारीख में आपका ब्रोकर के उसमें टर्मिनल में इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज इट हैज अ वैलिडिटी. जैसे ICICI डायरेक्ट में 45 डेज का वैलिडिटी है, फिनविशिया एंड जीरोधा में 1 ईयर वैलिडिटी है, देन नंबर ऑफ ऑर्डर्स का आपका रिस्ट्रिक्शन है. तो ये सारे रिस्ट्रिक्शन आपके एप्लीकेबल है. Not possible in broker terminal due to limitation on number of GTT orders. Now, besides, the GTT orders are always static. मतलब कि एक अगर आपने order डाल दिया तो बस वही रेट पे पड़ा रहेगा, वो फिर वो चेंज नहीं करता है आपका जो ब्रोकर वाला जो भी GTT अभी जो करेंट सिस्टम है. एंड इनवेरिबली हम लोग भूल जाते हैं ट्रिगर वो ऑर्डर डाल के. आपने जैसे मान लो 3 महीने पहले डाला था कि यार कि मेरे को HDFC बैंक जो है 1200 रुपए में खरीदना है, और आप उसको भूल गए और वो मार्केट गिरता ही जा रहा है, वो पता चले कि वो आ गया और आपको पता भी नहीं चलता है कि वो शेयर आ गया और आपका अकाउंट का पैसे का यूज कर गया. एंड वो एक बार आ गया उसके बाद में फिर वो ऑर्डर आपका कैंसिल हो जाता है. दैट मीन्स कि वो ऑर्डर फिर आगे चलेगा नहीं. तो ये स्टेटिक ऑर्डर है, डायनेमिक ऑर्डर नहीं है. सो एल्गो ट्रेडर विल सॉल्व ऑल द अबव इश्यूज. यू कैन प्लेस लॉन्ग टर्म अनलिमिटेड डायनेमिक जीटीटी ऑर्डर फॉर अनलिमिटेड स्टॉक्स to sell or buy at your target price without blocking your trading capital or blocking your demat holding till your desired rates are triggered. That means जो ऊपर के हमारे सारे issues थे वो सारे के सारे आपको algo investor आपका solve कर देगा. You can put a 1000 order, you can have a 1000 rows, 2000 rows, you can have a 1 month share, you can have anything whatever you want, you can do, and this will be dynamic. That means कि वो रेट आने के बाद में उसका जो सेट ऑफ होगा फिर वो आगे और उसका चलता रहेगा. मतलब यू कैन हैव अ सेट ऑफ विद दैट रेट आल्सो. अभी क्या करता था, अभी जैसे आपने यूपीएल का है, आपने यूपीएल का लगा दिया मेरे 600 रुपए का मेरा बाई होना जाना चाहिए, तो 600 पे बाई कर लेगा तो चुप हो जाएगा. ये जो आपका सिस्टम वो क्या करेगा, 600 पे तो बाई करेगा ही करेगा, उसके बाद में एवरी 25 रुपीज पे भी आपका जो है बाई करता रहेगा. सो दिस इज एन एडवांसमेंट इन द GTT ऑर्डर. So pyramiding action will start only after the target rates are triggered in buy or sell side. आपने अगर buy का rate डाला 650 और sale का डाला है आपने 800 रुपए UPL वाले केस में, तो pyramiding जो start होगा वो उस rate के बाद चालू होगा, उस rate के पहले pyramiding नहीं होगा. यानी कि buy होगा तो और नीचे जाएगा तो और buy करेगा, और sale होगा तो sale वाले में और ऊपर जाएगा तो और sell करेगा. But here हमने ये जानबूझ के ये किया है कि you can place only CNC order for stocks. And MIS and F&O currency orders are not allowed. This we have deliberately kept it. अगर हम चाहे तो ये रख सकते थे उसके अंदर, लेकिन when we had a brainstorming, we decided कि यार कि ये product हम long term investment के लिए लेके आ रहे हैं, तो इसमें हम MIS क्यों करने दें? क्यों MIS करने में क्या होगा कि आपने जो है वो 1 रुपए 2 रुपए या मतलब hardly आधा percent पे आप profit करके बाहर निकल जाएंगे. तो we don't want that. We want this as a basically for your core portfolio. कि मेरा जो लॉन्ग टर्म डिजायर है कि मेरे को रिलायंस 2000 में खरीदना है या TCS मेरे को 3000 में खरीदना है, तो 3000 का खरीदने के बाद में मुझे 25 रुपए पे प्रॉफिट पे नहीं निकाल देने का इसको. सो दैट इज द रीजन डेलिबरेटली वी आर नॉट केप्ट MIS
F&O and currency orders. It is only and only for CNC orders for stock. But अगर कोई बोलता है नहीं मुझे चाहिए ही चाहिए तो then we can think of. But right now उसके लिए अपना algo trader है. तो ये product जो है let us keep only for CNC and that only for stocks. Now here also हमने chain reaction को program नहीं किया है. वो chain reaction is not programmed since algo trader is designed for long term core portfolio. As you would not like to sell your acquired stocks with very small profit. अभी algo invest algo trader क्या करता था, जैसे आपने Reliance मान लो 2000 में ले लिया, तो वो क्या करता था, 25 रुपए का profit आया, वो 25 रुपए का 2000 का 2025 में profit करके बाहर निकाल देता आपको, क्योंकि उसका तो set of 25 रुपए का चल रहा है. अब आपका ये 2000 का rate आपका 6 महीने में आया, 1 साल के अंदर आया, तो आप थोड़े ना Reliance को 25 रुपए में बेच के निकलना चाहते हो. So that is the reason हमने chain reaction इसमें रखा ही नहीं, हमने इसमें pyramiding रखा है. तो अगर वो 2000 का अगर आपका आ गया तो 2000 के बाद में अगर आपने 25 रुपए का सेट ऑफ रखा है तो और 25 रुपए नीचे जाएगा तो और 5 शेयर खरीदेगा, और उसके 25 रुपए जाएगा तो और 5 रुपए खरीदता जाएगा. पर चेन रिएक्शन नहीं करेंगे हम सेलेंगे जब हमारी डिजायर्ड प्राइस आएगी. तो ये इसके अंदर हमने जो है जानबूझ के चेन रिएक्शन इसमें नहीं रखा है. यू कैन यूज एल्गो ट्रेडर, अब इसमें ये एक थोड़ा सा अभी आपको सुन लीजिएगा कि यू कैन यूज आइदर एल्गो ट्रेडर और एल्गो इन्वेस्टर इन वन ट्रेडिंग अकाउंट. एल्गो ट्रेडर आप यूज कर रहे हो तो एल्गो इन्वेस्टर नहीं यूज कर पाओगे, अगर वो कर रहे हो तो एल्गो ट्रेडर नहीं कर पाओगे. ये एप्लीकेबल है ओनली एल्गो ट्रेडर में. लेकिन इफ यू आर ए एल्गो ट्रेडर प्राइम और एल्गो ट्रेडर क्लाउड, देन यू कैन यूज अ कंकरेंटली एल्गो इन्वेस्टर. मतलब कि प्राइम और जो क्लाउड वाले कस्टमर हैं या जो मेंबर हैं वो एल्गो इन्वेस्टर को कंकरेंटली चला पाएंगे, मतलब कि उनके दोनों चलते रहेंगे. ओनली जो हमारा बेसिक वाला जो था एल्गो ट्रेडर उसके अंदर दोनों एक साथ नहीं चलेंगे, बाकी सब में आपका जो है एक साथ आपके चलेंगे. ये नो नीड टू पे पर स्क्रिप और पर स्ट्रेटेजी बेसिस चार्ज बाय इमिटेटर्स, यानी कि आपको पर स्क्रिप बेसिस पे ये जो सिस्टम है लोग इसको कैसे करके मार्केट कर रहे हैं कि एक स्क्रिप्ट का हम आपको एक महीने का 300 रुपए लेंगे 500 रुपए लेंगे, कुछ जरूरत नहीं है. आप 1000 स्क्रिप्ट रखो, 10000 स्क्रिप्ट रखो, 5 रखो, एक एक शेयर रखो, एक शेयर के 5 GTT ऑर्डर डालो, जो मर्जी करना है करो, सब चीज कर पाओगे. एंड कोई नो नीड टू पे फॉर पर स्क्रिप्ट बेसिस. Now, ये है कि एल्गो ट्रेडर मस्ट बी शेड्यूल टू रन ओनली आफ्टर 9:15 AM. 9:15 के पहले अगर चल गया तो ऑर्डर आपका सिस्टम रिजेक्ट कर देगा. तो आपका जो शेड्यूलिंग करना है, ऑटो शेड्यूलर करना है, अगर आप मैनुअली स्टार्ट करना है तो इंश्योर कि एल्गो इन्वेस्टर 9:15 के बाद चले. अब क्लाउड वालों को एडवांटेज ये है कि ऑटोमेटिकली एवरी डे 9:15 पे चालू होकर काम करता रहेगा. ओनली जो आपके प्राइम वाले हैं उनको मैनुअली चलाना पड़ेगा या उनका अपना लैपटॉप के अंदर शेड्यूलर डालना पड़ेगा, तो उससे 9:15 पे आपका ऑर्डर चल जाएगा. सो दीज आर द फीचर्स ऑफ एल्गो ट्रेडर इन्वेस्टर. अब इसका जो आपका ना इसमें क्या क्या है, जैसे क्या क्या कर सकता है. सपोज यू हैव 1 lakh rupees एज योर ट्रेडिंग कैपिटल एंड यू आर इंटरेस्टेड इन बाइंग एनी ऑफ निफ्टी 50 स्टॉक विच फॉल्स बाय 20% ऑफ करंट मार्केट वैल्यू, यानी कि आपके पास 1 lakh rupees है या 25,000 rupees है जो आपने अपने कैपिटल में रखा हुआ है, और आपका एक ये मूड है कि यार जब भी 50 निफ्टी में से कोई भी शेयर अगर 20% गिर जाए तो मेरे 5 शेयर या 10 शेयर खरीद लेना. ये हमारा एक रिक्वायरमेंट आया था, एक हमारा लेडी मेंबर है आई थिंक मनीषा जी, उन्होंने बोला था मेरे पास कैपिटल मेरे पास कम है तो मैं 25,000 रुपये में ट्रेडिंग कैपिटल में रखना चाहती हूँ, और जब भी मेरा कोई बड़ा शेयर गिर जाए तो मेरे को उस दिन मेरे को 5 शेयर वो खरीद लूंगी. सो ये आपका जो है ये आपका आराम से काम कर लेगा. तो यू हैव टू जस्ट कीप एनी लिमिटेड अमाउंट इन द ट्रेडिंग कैपिटल. एल्गो ट्रेडर विल कीप ट्रैकिंग योर डिजायर्ड स्टॉक्स एंड इट विल प्लेस ऑर्डर ओनली व्हेन एनी प्राइस असाइंड बाय यू प्राइस एज फिक्स्ड बाय यू ट्रिगर्ड फॉर बाइंग और सेलिंग सब्जेक्ट टू योर हैविंग सफिशिएंट ट्रेडिंग कैपिटल और डीमैट होल्डिंग. यानी कि आपको 25,000 भी अगर आपको है और आपका टारगेट है कि यार कभी भी मेरा निफ्टी 50 का मेरा कोई भी शेयर गिर जाए तो मेरा ले लेना है, तो ये आपका काम कर जाएगा ये आपका. देन सपोज यू हैव बॉट सी सुजलॉन एट 5 rupees और मे बी जैसे आपका ये आइडिया वाला है आपका 100 रुपए का खरीदा हुआ है एंड आप उसको चाह रहे हो जो सुजलॉन क्योंकि मेरे 15 रुपए में बिकना चाहिए और 15 रुपए का प्राइस कभी भी साल में एक बार आएगा, पता नहीं मेरे को 1 साल में आएगा 2 साल में नहीं आएगा, तो इट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल कि आप सुजलॉन के प्राइस को रोज ट्रैक करो या आपका वो आइडिया को रोज ट्रैक करो या रिलायंस पावर को रेट ट्रैक करो. तो आप अपने एक बार रेट डाल को छोड़ दीजिए, बस अपना ये पीछे से आपका काम करता रहेगा. सो एल्गो ट्रेडर वी कीप ट्रैकिंग सुजलॉन प्राइस एंड विल प्लेस ऑर्डर ओनली व्हेन ₹15 प्राइस इज ट्रिगर्ड एनी टाइम ड्यूरिंग इन द फ्यूचर, 6 महीना 1 साल 2 साल जब भी आएगा यहाँ पर ट्रेड कर देगा. नाउ शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग बेट्स बिकम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट.
मोस्ट ऑफ द रिटेल इन्वेस्टर आर स्टक विद द ह्यूज पोर्टफोलियो व्हिच आर ट्रेडिंग एज मच बिलो एवरेज बाय प्राइस. जो भी करेंटली जो प्रॉब्लम चल रहा है करेंटली, अभी काफी लोगों का जो है शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग बैट्स जो है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट बन गया, क्योंकि वो उसको लॉस में निकालना नहीं चाहते, स्टॉप लॉस वो जो है उसमें रखना नहीं है, और उनके जो है वो खरीदे थे और वो मार्केट गिर गया, तो इट इज बिकम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट. अब ऐसे शेयर को क्या करो आप, ठीक है ना? तो इसके लिए क्या है कि जस्ट अपडेट ऑल योर स्टॉक्स इन द गूगल शीट. एल्गो इन्वेस्टर विल कीप ट्रैकिंग योर डिजायर्ड स्टॉक्स एंड इट विल प्लेस ऑर्डर ओनली व्हेन एनी प्राइसेस एज फिक्स्ड बाय यू आर ट्रिगर्ड फॉर सेलिंग. आराम से ही आपका काम करेगा. बस एक बार डाल दीजिए अपना उसके अंदर गूगल शीट के अंदर, इफ यू हैव अ पोर्टफोलियो ऑफ 100 स्टॉक्स और 150 स्टॉक्स, 150 को डाल दो, अपना एवरेज प्राइस बाइंग का देख लीजिए, उसके बाद में टारगेट रेट डाल दो और भूल जाओ, अपने आप काम करता रहेगा ये. यू डोंट वांट टू ब्लॉक योर ट्रेडिंग कैपिटल और डीमैट स्टॉक इन प्लेसिंग डेली ऑर्डर्स. आपका रिक्वायरमेंट है कि मेरे को अपना ट्रेडिंग कैपिटल नहीं ब्लॉक करना है, तो एल्गो ट्रेडर विल प्लेस द ऑर्डर फॉर बाइंग और सेलिंग ओनली व्हेन प्राइसेस आर ट्रिगर्ड. जब आपकी प्राइस ट्रिगर होगी उसी समय वो ट्रेडिंग कैपिटल को चेक करेगा कि आपके पास कैपिटल है या नहीं है, नहीं तो इट विल कंटिन्यू, योर ऑर्डर विल बी प्लेस्ड इन द सिस्टम. यू वांट टू यूज ट्रेडिंग कैपिटल रिजर्व फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट फॉर इंट्राडे ट्रेडिंग इफ एनी सच अपॉर्चुनिटी अराइजेस. सपोज 1,00,000 रुपए है, अब 1,00,000 रुपए आपने इसके लिए आपने रखा हुआ है, बट यू थिंक यार मेरे का कभी एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आ गई कि यार आज तो मेरे को जो है ये इंट्राडे कर लेना चाहिए, तो यू कैन डू इट बिकॉज एक अपॉर्चुनिटी आया. तो एल्गो ट्रेडर विल रिक्वायर कैपिटल ओनली एट द टाइम ऑफ ट्रिगर ऑफ प्राइसेस. यू आर फ्री टू यूज योर ट्रेडिंग कैपिटल, हाउएवर इट इज एडवाइजेबल एज नॉट टू यूज दिस कैपिटल. बट अगर आप चाहो इमरजेंसी है और आपको बोलता है कि नहीं मेरे को इंट्राडे भी कर लेना है तो कर सकते हो आप. सो दीज आर ऑल द फीचर्स विच यू विल फाइंड इन एल्गो इन्वेस्टर. अब ये आपका जो गूगल शीट है ये फिनवेशा के लिए है. इसके अंदर आप देखोगे कि वी हैव रिमूव्ड आउट LC, UC, UTR, वो कोई चीज नहीं है इसके अंदर. इसके अंदर सिर्फ आपकी ये वाले हैं, मतलब इसे कॉलम निकाल दिया, बाकी सब चीज सेम है. जो जो इसमें कॉलम एल्गो ट्रेडर में और इसमें है, जो कॉलम्स नहीं है उनका जरूरत नहीं है, बाकी वाले आपके कॉलम इसके अंदर हैं. तो ओनली स्टॉक कैन बी ट्रेडेड फॉर CNC ट्रेड्स. फर्स्ट बाई एंड सेल विल हैपन एट बाई प्राइस एंड सेल प्राइस ओनली. उसमें क्या होता था एल्गो ट्रेडर के अंदर कि मॉर्निंग के अंदर वो आपका ऑर्डर डाल ही देता था. इसके अंदर जो है वो क्या करता था कि आपका जो बाई और सेल प्राइस को माइनस या प्लस करके ऑर्डर डालता था. जो आपका सेट ऑफ है इसके अंदर है आपका वो बाई और सेल प्राइस पे डालेगा, वो सेट ऑफ नहीं माइनस करेगा. यानी कि जो BPCL का आप देख रहे हो तो BPCL आपने 300 का प्राइस डाला है तो 300 पे आपका पहला ऑर्डर जाने वाला है, वो 300 माइनस 10 करके नहीं जाएगा. ये एक सिग्निफिकेंट डिफरेंस है. तो अगर आपने 400 का रेट सेलिंग का डाला है तो जब भी 400 का रेट आ जाएगा 400 का ऑर्डर आपका चला जाएगा, उस समय सेट ऑफ नहीं डालेगा. सेट ऑफ कब काम का आएगा, जब नेक्स्ट जो बाई करेगा वो 300 माइनस 10 पे 290 पे आपका नेक्स्ट बाई करने वाला, पहला तो वो आपको 300 पे ही बाई करेगा. ये इसमें एक थोड़ा डिफरेंस है. तो बाई सेट ऑफ एंड सेल ऑर्डर विल बी यूज फॉर फर्दर बाइंग एंड सेलिंग एज पिरामिडिंग. Bid ask and LTP cannot be used in buy and sell price as allowed in Elgo Trader. Elgo Trader mein you can use bid ask or you can use LTP, you can feed any price. Here you have to really put your price at what price you want to buy or at what price you want to sell. No chain reaction will start when any buy sell order is triggered. I have already explained. Only pyramiding will take place. No trading capital or demat holding will be blocked till any rate is triggered. सबमिट POA. हाँ, इसके अंदर ये ख्याल रखना है कि आपको पारो अटॉर्नी आपको फिनवेशा को या जिरोदा को आपको देना जरूरी है. नहीं तो क्या होगा कि जिस दिन वो ट्रेड ट्रिगर भी हो गया और अगर आपने आपका डीमेट होल्डिंग को आपने EDS नहीं सबमिट किया तो आपका ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा. तो इट इज एडवाइजेबल कि यू सबमिट अ POA एंड देन यू यूज दिस, तो देन यू आर नॉट बॉदर्ड कि यार वो किस दिन, मान लो 6 महीने बाद में वो ट्रेड ट्रिगर हुआ सेल का और उस दिन मैंने EDS नहीं हुआ तो मेरा ऑर्डर रिजेक्ट नहीं होगा. तो ये POA है तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको. Just put your desired values and forget forever till your rates are triggered. Now, इसके बाद में भी Zerodha वाला दिखा रहा हूँ. We have launched this product even for Zerodha also. So, if you have a Zerodha client, you can use this product there also. There's a small difference in the Zerodha and Finvisa का जो आपका ये sheet है, उसमें ये difference है कि इसके अंदर आपको dash EQ नहीं लगाना है. All other things are same. जैसे उसमें BPCL dash EQ था. यहाँ पे आपको EQ यूज नहीं करना है. स्ट्रेट अवे आपको नॉम यूज आपको उसका सिंबल का सिंबल यूज करना है. HPCL हो, BPCL हो, HDFC बैंक, स्ट्रेट अवे वहां पे करते थे HDFC बैंक डैश EQ. यहाँ यूज करना है BPCL, HPCL, HDFC जो उसका नाम है. एक तो ये डिफरेंस है, बाकी चीज सब सेम है. और एक जो लास्ट में जो यह है
कि इफ यू स्टार्ट एल्गो ट्रेडर आउटसाइड ट्रेडिंग आवर, तो फिनविशिया में तो क्या होता था कि आपका ऑर्डर सिस्टम में जाता है और वो सिस्टम में जाके रिजेक्ट हो जाता है, तो यू कैन सी कि योर ऑर्डर्स आर बीइंग प्लेस्ड। जब आप फिनविशिया में ऑर्डर एल्गो ट्रेडर को आप यूज करते हो आप आउटसाइड ट्रेडिंग आवर, तो आपके ऑर्डर जाते रहते हैं, वो ऑर्डर वहां जाके रिजेक्ट हो जा रहा है, आपको पता चल रहा है मेरा ऑर्डर रिजेक्ट हो रहा है। बट जीरोधा के अंदर वो ऑर्डर ही नहीं जाता, तो आपको पता नहीं चलेगा कि वो ऑर्डर रिजेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये थोड़ा ख्याल रखना है, अगर आप जीरोधा में हैं और अगर ये सिस्टम को यूज कर रहे हैं तो ऑर्डर आपका ट्रेडिंग आवर होने के बाद ही, फिनविशिया में भी ऑर्डर के बाद ही आपका एक्चुअल ऑर्डर जा रहा है, जीरोधा में भी एक्चुअली तभी जा रहा है, लेकिन बियॉन्ड ट्रेडिंग आवर के अंदर जीरोधा के अंदर ऑर्डर जाएगा ही नहीं, जबकि फिनविशिया में ऑर्डर जाके रिजेक्ट हो जाता है। तो ये थोड़ा सा आपको देखना है। नाउ अभी तक इसके ऊपर आपको किसी को कुछ डाउट है तो पूछिए, तो नहीं तो वी विल स्टार्ट। अच्छा थोड़ा सब, हाँ यू हैव एनी डाउट ऑन दिस थिंग एल्गो इन्वेस्टर? Sanjay, a question. Can you hear me? Yeah, bolie. So what is the starting? So suppose, now for an example of BPCL, aapne buy price $300 dala hai, sell price $400 dala hai. Theek hai? Buy is a very simple thing, ke haan, 25 khareed liya hai, 300 pahunch gaya, 25 khareed liya hai. Lekin suppose BPCL ka jab, ab day one, main abhi ye algo investor le raha hu, day one ko, BPCL ka price hai $400. अब BPCL का प्राइस आपने सेल प्राइस 400 डाला है, तो ये 400 से सेल करेगा, लेकिन सेल करने के लिए मेरे पास मेरे अकाउंट में 25 शेयर्स है ही नहीं, नहीं तो फिर तो रिजेक्ट कर देगा। क्या है फिर वो रिजेक्ट कर देगा ना, ठीक है रिजेक्ट कर देगा, उससे क्या फर्क पड़ने वाला है अपने को, क्योंकि ये सीएनसी है ना, अगर MIS अगर होता तो वो सेल कर देता, ये अपना CNC वाला, तो CNC में अगर आपका स्टॉक अगर आपके डीमैट अकाउंट में नहीं है तो आपका ब्रोकर वैसे ही आपका ऑर्डर रिजेक्ट कर देगा, तो कोई चिंता वाली बात ही नहीं है ना। So this will be perfect for people who are especially NRI like me who cannot do day trading. When you get into this, then it's a new problem for me, because my biggest problem is I cannot do day trading at all and everything gets rejected because of that. In this case, when I put it, now one more question, this, if I put it, if this, I put this Google in the Google Sheet on day one, आपको 10 साल तक चलाओगे तो 10 साल तक चलता रहेगा, लेकिन एवरी डे आपका क्लाउड के अंदर तो एवरी डे अपने आप स्टार्ट हो जाएगा एंड दिस रेट विल रिमेन देयर ओनली, सो यू हैव नो वरी कि मुझे रोज चलाना है नहीं चलाना है, दिस रेट्स विल रिमेन एज एंड व्हेन BPCL का रेट 300 आएगा आपका ये 25 शेयर बाई करेगा, और अगर सेल आ गया 400 का तो सेल करेगा, और नेक्स्ट बाई जो करेगा वो 290 पे करेगा ये, और फिर 290 के बाद में 280 पे करेगा, ऐसा करेगा ये। सो इट इज बेसिकली फॉर लॉन्ग टर्म वालों के लिए है। आज देखिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है लोगों का, कि लोगों का पोर्टफोलियो पड़ा हुआ है, दे आर नॉट डूइंग एनीथिंग विद दैट पोर्टफोलियो, क्योंकि वो उनका बाई प्राइस से नीचे चल रहा है, तो अगर आपने ये डाल दिया तो बस भूल जाइए डालने के बाद में, बस वो अपने आप अपना एक ये अपना सिस्टम अभी चेक कर रहा है, जब भी आएगा रेट वो करेगा, तो ये इसका एडवांटेज है। But in all cases, suppose आपने कितना 3 + 3 = 6 + 3 = 9 + 3 = 12 shares का ये Google Sheet में डाला, so 12 into that 25 BPCL का 300 into 25 2000 into 10 for HPCL, this capital needs to be there in your account for the buying. नहीं, because otherwise how will the order get implemented? मैं बताऊं कि number एक, कि एक ही दिन के अंदर तो सारे के सारे 12 ऑर्डर टिकट नहीं करने वाले हैं आपके, करेक्ट, एक ही दिन के, एक दिन में एक हो सकता है कभी BPCL ट्रिगर हो जाए, या कभी इंफोसिस ट्रिगर हो जाए, या कभी NTPC ट्रिगर हो जाए, तो दैट पर्टिकुलर डे में वो उतना ही पैसा होना चाहिए, अगर NTPC का तो कम से कम मेरा हो जाए, तो आप ये मान के चलो कि अप्रोक्सीमेटली 20% ऑफ द मनी यू कैन कीप, सबका आपने मल्टीप्लाई करके रख दिया, जैसे 25 × 300, 10 × 2000, 20 × 1100, इनका मल्टीप्लाई करके जो टोटल अमाउंट आया, वो टोटल अमाउंट का अगर 20% या 10% भी रखोगे तो आपका काम हो जाएगा, तब भी ये काम अपने को आराम से उसका सोल्यूशन हो जाएगा, क्योंकि एक दिन में सारे टिकट कभी भी नहीं होने वाला है, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि TCS भी उस दिन जो है गिर जाए और UPL भी गिर जाए, मतलब 20% या 15%, हाँ तो इससे काम हो जाएगा अपना, हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट। This can be used even for a day trading without chain reaction.
चेन रिएक्शन अगर नहीं चाहिए आपको तो फिर आप नॉर्मल लेंथ में लगा के अभी यहाँ पे आप 300 की जगह आप 325 रखो, जैसे BPCL का प्राइस अभी 330 चल रहा है, मान लो 330 चल रहा है, तो यू कीप बाई प्राइस 325 एंड सेल प्राइस 340 तो उसमें से आराम से काम करेगा ये. एंड यू कैन ऑलवेज ऑलवेज स्क्वायर योर पोजीशन इन एनी टाइम. ऐसा तो नहीं है कि आपने CNC में ले लिया तो स्क्वायर नहीं कर सकते हो आप. आज आपने लिया है तो आप शाम तक स्क्वायर कर दो, उसमें क्या प्रॉब्लम है. दैट यू कैन मैन्युअली यू कैन डू एनी टाइम ना. To the point that should we be using for intraday, we highly recommend not to use. We want you to only use it for the investment purpose. I'll show few of the things which Puthariji is using it. And I'll just give you an analogy. If you have to go to buy something from a nearby shop, you can take your scooty and go on to it. But if you have to go to some other city, then you cannot do it on scooty. For that, you have car parked in your parking. So keep it simple. Keep the intraday trades with ElgoTrader and the investment trades with this. Of course, we do not control that. It's your choice, but it is just a suggestion or recommendation from our side. Now on to a few two more things to add on this, that Elgo investor, you know, we were facing this issue that all of us, at least I have a lot of penny stocks in my portfolio, which are usually offsite. I do not look at them on day-to-day basis because everyone would be trading on the other stocks, currency, or some F&O stocks or futures and options. But what happens, as Kothariji mentioned in the slide, is that suppose you have a stock Suzlon and you see its 52-week high is 15 rupees or 20 rupees. Then you regret, "Arey, if I would have seen that price in front of my eyes, I would have sold my holding with this Suzlon." Or any other stock, any penny stock. So, I have a lot of them and I'm just waiting for them to hit a particular level and I want to get out of it. But in our day-to-day trading, these stocks get offsite and we are not able to react on the price action on them. So for that purpose, this particular thing is a fantastic way to handle. You just mention your such stocks in your portfolio into this ElgoTrader and leave it, and it will keep on running. Whenever the price hits, it will trigger the trade and you will get to know on your trading terminal or whatnot. One more thing I want to show, I would like to share my screen for that. Okay. Stop share, yeah. अच्छा, आपको अलाउ करना है एक मिनट. पीवी मेक को होस्ट. या यू कैन शेयर नाउ. आर यू एबल टू शेयर पी? नो, आई एम नॉट. पीवी के नाम से हो ना. या देयर आर टू. या दिस वन, दिस पीवी. देयर आर, आई एम कनेक्टेड फ्रॉम माय डेस्कटॉप एज वेल ऑन मोबाइल. डेस्कटॉप एज वेल. डेस्कटॉप में क्या नाम से हो? पीवी. तो पीवी को तो मैंने कर दिया है अलाउ. विदिशा विजय ये भी है, इसको भी कर दे रहा हूं मैं. दोनों कर दिया मैंने अभी. और नहीं तो भाई मैं सभी को कर देता हूँ ना मैं. No, it's okay. I'm yeah. able to do. Okay, yeah. Okay.
So like in last webinar, Madhuri Pusare has mentioned that she wants to buy, she has a list of stocks to buy. So see, this is suppose in case if you're tracking few fundamentally good stocks, this is the list you have, you may want to buy all these stocks at particular levels. So how to go about it? Because on our day-to-day trading, we cannot track like this 20 or 30 stocks. And we don't want to buy these stocks at these levels. Like this Craftsman is at 23, right? 2300. I don't want to buy it at 2300. What way, the place where I want to buy is... These are my levels, right? I want to buy it when it hits 1838 and 1688 or 1531 or 1246 based on the previous price action. So, I mean, this is just an example I'm showing. You might have some other logic or some other thing which gives you your trigger price buy. Maybe these are the support levels or you want to buy at each support level. So, similarly like that for any stock, you might have different levels. And you want to buy it at those levels. But the current price is like, at the moment, you don't see these levels hitting in next 1 month or whatever. But certainly when this price comes, you want to take advantage of that situation and buy into that situation. So for that, you can, put your orders at this price and leave it in the system. And whenever that price comes, your order will get executed. And not only that, see, if I just take an example of this Craftsman, just to show, I mean, this is not a recommendation or any kind of, recommendation. I'm just taking it as an example, just to explain the concept that suppose you want to buy it at 1838. And then after that, if it falls further, the next buy level you might have is at 1688. But in between, because see, these levels are marked on certain logic or price section, but market doesn't follow this exactly or 100%. So the stock may, the stock may come down up till here and then again go up. So you might want to take advantage of that. So what you may want to do is that, okay, your first buy is at 1838 and the next buy is at is after say 150 rupees. So 1838 minus 150 rupees. So you can put that offset in there as 150 rupees. And you only want to buy 100 shares in total. So the first buy is you can put the buy quantity as 50. We will execute at 1838. And the next buy quantity 1838 minus 150. That's it. And because you will specify max quantity as 100. So you're done with it. So likewise, you can do a lot of things using this particular tool, especially for stocks which you track for long term, like, and as well as not only for buying, but for selling as well. Like suppose if you have this new gen in your portfolio and you want to get out of this and you know the resistance levels or maybe any other level where you want to book profit. So you can specify that price, or if it is resistance levels, then you can specify those resistance levels to be as a sell price for in your Google Sheet. So at that price, this particular stock, whenever this price hits, it will the quantity you mentioned will get sold. Correct. So likewise, I mean, we can keep on talking about the example. So, but basically, this is the thing I wanted to share. Over to you, Kudal. Yeah. Acha, abhi jo dusra jo do you want to the swap other yes. Kudal ji, mera ek question hai, Mahotra here. हाँ. ये जैसे आज हमने ये ट्रिगर कर दिया एंड सपोज बीपीसी का रेट 300 था, इसने 300 पे वो खरीद पर शेयर खरीद लिए. हां, नाउ टुमारो व्हेन वी रन इट,
So I have to reduce the buy price as 300 or less than option डाल के मैं करना पड़ेगा. नहीं नहीं you have to revise. You have to revise. Next day then you have to revise. Same day तो आपका ये 300, 290, 280 से भी करता रहेगा. पर next day को फिर आपको 300 से आपको price से बच करना पड़ेगा. ठीक है ना. अच्छा अच्छा इसमें एक जो चीज मैं बताना चाहता था कि जो डिलीवरी चार्जेज हैं जो जो ब्रोकरेज है वो हमारा डिलीवरी के अंदर जीरो है फिनविशिया में भी और जीरोधा में भी. मतलब जीरोधा में आपका जो इंट्राडे ट्रेडिंग में तो 20 रुपया लेता है वो 20 रुपया मतलब 0.03% सब्जेक्ट टू मैक्सिमम 20 रुपीज और फिनविशिया में वो जीरो है. लेकिन जो डिलीवरी ट्रेड होता है वो फिनविशिया में भी जीरो है और जीरोधा में भी जीरो है. तो ये वाले प्रोडक्ट को आप जीरोधा में भी यूज कर सकते हो. आप हमने जीरोधा का भी कोडिंग कर दिया है इसके अंदर. तो इवन इफ यू आर ए जीरोधा क्लाइंट एंड यू आर नॉट कंफर्टेबल कि नहीं नहीं मुझे फिनविशिया में नहीं जाना है मुझे तो जीरोधा में यूज करना है. और नहीं तो एक बहुत अच्छा सोल्यूशन ये है कि जीरोधा में आप करो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाला और इसके अंदर फिनविशिया में करो आप एगो ट्रेडर वाला. तो वो भी चाहो तो आप कर सकते हो. आप तो दोनों में सर जी इट इज दैट इज ओनली एप्लीकेबल फॉर रेसिडेंट इंडियंस नॉट फॉर नॉन रेसिडेंट इंडियंस. फॉर नॉन रेसिडेंट इंडियंस द इवन इफ यू टेक डिलीवरी यू आर चार्ज्ड एट 200 रुपीस और 0.1% और 0.2% ऑफ द कॉस्ट. ये आपका ब्रोकरेज ये एनआरआई के लिए ऐसा है क्या? आई एम नॉट अवेयर. हां जी जीरो तक जीरो और इसमें फिनविशिया में फिनविशिया में एनआरआई आर लाइक it's very difficult for NRIs to trade itself in Finvasia. NRO can trade NRI. There are too many restrictions in Finvasia for NRIs. और जीरोधा चार्ज करता है कितना कितना मतलब ना 0.25% HDFC charges 0.7%. ICICI charges 0.65%, Share Khan charges 0.4%, Zerodha charges 0.2% or 200 rupees, whichever is less. Oh, अच्छा. मेरे को थोड़ा R&D करना पड़ेगा. I'm not very sure about this NRI trading. तो मैं थोड़ा पता करता हूँ मैं इसको and then I will come out with a recommendation कि हमको कहाँ करना चाहिए. और उसके लिए फिर अपन एल्गो बनाएंगे. जैसे अगर जीरोधा में, अगर जीरोधा का तो हमारा ये इन्वेस्टर वाला तो तैयार हो गया और जो ट्रेडर वाला भी है वो मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट 10 या 15 डेज में तैयार हो जाएगा वो भी. सो दैट यू कैन ट्रेड इवन इन जीरोधा आल्सो. कुछ लोगों को कहें कि दे आर नॉट कंफर्टेबल स्विचिंग ओवर टू फिनविशिया मेनली बिकॉज कि फिनविशिया इज नॉट चार्जिंग एनी ब्रोकरेज. तो वो नहीं चार्ज कर रहा है इसलिए दे आर नॉट कंफर्टेबल. और पब्लिक वांट टू पे द ब्रोकरेज तो दे कैन कंटिन्यू इन द जीरोधा. तो जीरोधा के लिए एल्गो ट्रेडर मेरे ख्याल से मैक्सिमम 10-15 डेज में आ जाएगा. और ये एल्गो इन्वेस्टर है दैट यू कैन स्ट्रेट अवे यूज इट. अगर आज आपको एल्गो इन्वेस्टर यूज करना है जीरोधा में तो जस्ट बता दो तो वी विल गिव दैट कोड एंड देन यू कैन यूज इट. नॉट अ प्रॉब्लम. ओके या नाउ दिस आर जस्ट फॉर द ये सब्सक्रिप्शन जो है. सो वी हैव नाउ थ्री वर्शन. वन इज द एल्गो ट्रेडर विच वाज ओरिजिनली वाज अ बेसिक. सो दैट बेसिक मॉडल हैज बीन रिप्लेस्ड विद द एल्गो ट्रेडर एंड हियर यू हैव 1,000 rupees पर मंथ एज द रेट और 10,000 rupees एज द एनुअल रेट. Now this will serve the purpose of most of the trader, जो भी नए investor आ रहे हैं या जो भी नए है या कोई भी account है. क्योंकि तीनों के अंदर अभी आपका logic बिल्कुल same है, कोई भी दोनों में फर्क नहीं है. So you can use algo trader also, you can use prime or cloud. Prime or cloud के अंदर जो additional benefit है वो मैं आपको बता रहा हूँ. So algo trader का भी rate है आपका 1,000 या 10,000 rupees साल का. Then prime का आपका rate है 2,000 rupees per month और 20,000 rupees per annum. एंड क्लाउड का है 3,000 rupees पर मंथ और 30,000 rupees पर मंथ और 30,000 rupees पर एनम. नाउ एल्गो इन्वेस्टर का जो रेट रखा है वही सेम 1,000 rupees पर मंथ या 10,000 rupees पर एनम एंड 2 month फ्री सब्सक्रिप्शन जो होता है ये एल्गो इन्वेस्टर का रेट है. नाउ एल्गो इन्वेस्टर ऑफर फ्री ऑफ कॉस्ट टू एल्गो ट्रेडर प्राइम एंड एल्गो ट्रेडर क्लाउड मेंबर. जिनके पास प्राइम का अकाउंट है जिनके पास क्लाउड का अकाउंट है उनको एल्गो इन्वेस्टर फ्री है. अब ये फ्री ऐसे नहीं कि फ्री है, क्योंकि जो प्राइम और जो क्लाउड का जो फीचर है देयर यू कैन यूज मल्टीपल एल्गोस. तो उसकी वजह से एल्गो इन्वेस्टर भी उसके अंदर आपको फ्री में चल जाएगा. इसलिए नहीं है कि कोई मैं हम लोग आपको एल्गो इन्वेस्टर फ्री में दे रहे हैं. उन लोगों को उनका फीचर ही यही है. प्राइम का और क्लाउड का फीचर ही है कि दे कैन रन 2 एल्गो 5 एल्गो 10 एल्गोस, दे कैन रन फैमिली अकाउंट. तो उसकी वजह से एल्गो इन्वेस्टर भी एक और आपका एक टूल है सो दैट यू कैन यूज इन प्राइम एंड क्लाउड विदाउट पेइंग एनी कॉस्ट. बट अगर आपको एल्गो ट्रेडर अगर आप यूज कर रहे हो
तो आप एल्गो इन्वेस्टर दोनों साथ साथ नहीं यूज कर पाओगे. यू कैन यूज आइदर एल्गो ट्रेडर और यू कैन यूज एल्गो इन्वेस्टर, और दोनों का रेट आपका 1000 रुपए है. दोनों एक साथ नहीं यूज कर पाओगे आप. नाउ दिस इज द न्यू थिंग विच आर कमिंग, द गारंटेड रिफंड ऑफ योर सब्सक्रिप्शन अमाउंट विद इन 30 डेज इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड. कभी भी अगर कोई नया मेंबर आता है इफ यू नॉट सेटिस्फाइड कि नहीं यार मेरे को तो जमा नहीं है, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको कि यू कैन क्लेम योर अमाउंट विद इन 30 डेज. 30 डेज में आप पैसा अपना वापस ले लो. कोई पता आपको इतना गारंटी है हमारे को कि प्रोडक्ट इतना अच्छा है कि कोई मांगेगा ही नहीं. अगर कभी कोई बोलता है कि नहीं नहीं मेरे को नहीं यूज करना है तो ही कैन आस्क फॉर अ रिफंड. फ्री ट्रायल ऑफर इज अ 7 डे. अभी ये मेरे हिसाब से ये ट्रायल ऑफर देने का जरूरत नहीं है जब वी आर गिविंग अ गारंटेड रिफंड तो इसका. बट राइट नाउ इफ यू वांट इवन वी कैन गिव फॉर 7 डेज और 30 डेज ऑल्सो. अभी जो स्पेशल ऑफर चला रखा है जून के अंदर, if you want to take free trial you can take up to 30th june full month also. ye to hamare usual hai. isme hamara ye tha ki whenever you are making a payment please mention your client id also. finvisa ki ya jiroda ki jo bhi client id hai that you must mention in your upi. these all are our normal. jaise bhi special offer bataya hai, existing subscribers of elgo trader or elgo trader prime can upgrade to elgo trader prime or elgo trader cloud up to 30th june to get full 1 month membership of Elgo Trader Prime or Elgo Trader Cloud from the date of differential payment. यानी कि आप Elgo Trader basic वाले हैं और अगर आपको Prime में upgrade करना है या Prime का है और Prime को अगर उसको Elgo Trader Cloud में अगर उसको upgrade करना है, he can get full 1 year membership. चाहे वो 2 महीने already उसे use कर लिया है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. And 30 जून तक you can make the balance payment and then you can get 1 year membership. ये जो data है ये सबको पता है क्या भेजना है. This data you can send. Now again, मैं थोड़ा इनमें difference के बारे में आपको बता रहा हूँ मैं कि Elgo Trader एक मिनट के लाइन मेरा ऊपर जा रहा है. हाँ, Elgo Trader user can run single instance of Elgo in his laptop. जो Elgo Trader हमारा है, you can run only single instance. He can run single instance of Elgo Trader of multiple accounts of family members in his laptop. यानी कि मान लो 5 family के आपके account हैं और पांचों में अगर आपको एक एक एल्गो चलाना है तो दैट यू कैन रन इन योर एल्गो, मतलब दैट यू कैन रन इन योर लैपटॉप. बट हर एक अकाउंट में आपको एक ही आपका इंस्टेंस एल्गो का चलेगा, वो आपका एल्गो ट्रेडर में है जो कि आपको 1000 रुपए वाला है. देन एल्गो ट्रेडर प्राइम यूजर कैन रन ओनली मल्टीपल इंस्टेंस ऑफ एल्गो इन हिज लैपटॉप. यानी कि एक अकाउंट के अंदर उसको 3 एल्गो चलाना है, करेंसी का अलग चलाना है, F&O का अलग चलाना है, तो ही कैन रन मल्टीपल इंस्टेंसेस आल्सो. अदरवाइज ऑल द रेज ही हैज टू कीप इन वन ओनली शीट, देन ही कैन यूज द नॉर्मल एल्गो ट्रेडर. ही कैन रन मल्टीपल इंस्टेंसेस ऑफ एल्गो ट्रेडर ऑफ मल्टीपल अकाउंट्स ऑफ फैमिली मेंबर्स इन हिज लैपटॉप. यानी कि एक ही लैपटॉप के अंदर हर के अंदर 4 अकाउंट चलाने हैं और 4 फैमिली मेंबर के चलाने हैं. तो एवरीथिंग यू कैन रन इन एल्गो ट्रेडर प्राइम, जो कि आपको एल्गो ट्रेडर में नहीं था. तो वो एक डिफरेंस है, दैट इज द रीजन यू आर पेइंग अ हायर अमाउंट. क्लाउड में क्या है कि यू कैन रन मल्टीपल इंस्टेंसेस ऑफ एल्गो ट्रेडर कंकरेंटली फॉर 1 अकाउंट एज वेल एज फैमिली अकाउंट फ्रॉम क्लाउड विदाउट एनी नीड फॉर लोकल लैपटॉप. यानी कि प्राइम और क्लाउड में डिफरेंस सिर्फ ये है कि जो चीज आपका प्राइम लोकल लैपटॉप में कर रहा था वो आपका क्लाउड में सारा का सारा काम हो जाएगा. आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है. साल भर तक आप अकाउंट चल रहा है, डाल के छोड़ दीजिए. आप कहीं भी जाइए, एनी फ्रॉम एनी वेयर यू कैन यूज दैट, यू कैन यूज इन एल्गो ट्रेडर क्लाउड. Elgo Trader Cloud will never stop due to any break in electricity and broadband connection because it is on the AWS server. And today AWS ka market share is more than 50% globally. AWS ka itna bada market hai. So we are with the leader only. So we can assume ki that hamara matlab ye problem nahi hoga electricity ka, broadband ka. Even Microsoft ka ho gaya ya Google ka jo cloud hai, इनके सबके क्लाउड हार्डली दे हैव अ 5-10% मार्केट. AWS इज मार्केट लीडर एंड वी आर विद द मार्केट लीडर. Elgo Trader Prime एंड Elgo Trader Cloud कैन सेट अप टू स्टार्ट ऑटोमेटिकली एवरी मंडे टू फ्राइडे एट 9 AM फॉर करेंसी एंड कमोडिटी, 9:15 फॉर इक्विटी एंड F&O एंड स्टॉप एट 3:30. ये ऑल सेटिंग्स यू कैन डू इन Elgo Trader Prime एंड Elgo Trader Cloud. इवन यू कैन डू इन Elgo Trader नॉर्मल बेसिक वाले में करेगा, बट देन यू हैव टू डू थ्रू योर लैपटॉप. No requirement of latest operating system of Windows 10 or 11 in Elgo Trader Cloud. यानी क्लाउड में आपका कोई भी हो आपका काम हो जाएगा. मोबाइल से भी ट्रेड कर सकते हो. यू कैन यूज फ्रॉम एनी लैपटॉप एनी वर्जन. जबकि इफ यू आर यूजिंग ओनली Elgo Trader और Elgo Trader Prime यू हैव टू हैव अ Windows 10 और 11 इन योर लैपटॉप, देन ओनली इट विल वर्क.
और मेक में भी चलेगा, लेकिन मेक में बड़ा इश्यूज आते हैं, बट दिस ऑल कैन बी अवॉइडेड इन द क्लाउड वर्जन. फर्स्ट बाय एंड सेल ऑर्डर विल बी बेस्ड ऑन यूजर डिजायर्ड बाय एंड सेल रेट्स और बिड एंड आस्क रेट और योर LTP रेट. यानी कि तीनों में से यू कैन सेलेक्ट एनी ऑफ द थ्री ऑप्शन. बाय एंड सेल अपना डालो या बिड एंड आस्क डालो, जो भी NSE का जो मॉर्निंग का जो भी बेस्ट बिड और आस्क रेट होगा, या NSE का LTP को. आई यूज ऑलवेज LTP. यू कैन यूज एनी ऑफ दिस थ्री. जस्ट अपडेट गूगल शीट फ्रॉम योर लैपटॉप और मोबाइल. मतलब गूगल शीट को आप मोबाइल से भी अपडेट करोगे कहीं से भी, फ्रॉम एनी वेयर, फ्रॉम एनी सिटी, वेदर यू आर इन US और यू आर इन इंडिया और झुमरी तलैया, यू कैन जस्ट लैपटॉप योर गूगल शीट एंड आपका आपका क्लाउड जो है आपका काम करता रहेगा. 9 बजे के पहले कर लो आप, एंड देन एल्गो ट्रेड रेडी फॉर ट्रेडिंग एज पर योर सेटअप. नो एडिशनल चार्ज फॉर VPN, रोबो, शेयर्ड क्लाउड सर्विसेज इन एल्गो ट्रेड क्लाउड. कुछ चार्ज नहीं देना है, बस एक बार अपने जो दे दिया मंथली का, दैट्स ऑल. उसके बाद में कुछ आपका चार्ज नहीं है. हाँ, Amazon वाला समटाइम दे चार्ज 40 or 50 rupees इफ यू आर कॉपिंग सम फाइल फ्रॉम योर लोकल लैपटॉप टू योर AWS सर्वर, तो उसमें कभी कभी वो चार्ज कर ले रहा है, तो आपको बिल आ जाएगा 30-40 rupees का, 50 rupees का. सो दैट यू हैव टू मेक ए पेमेंट. वो अपना बिल आपको भेजता है, वो आप देख लेना उसको. एल्गो ट्रेडर क्लाउड ऑफन AWS Amazon वेब सर्विसेज बीइंग फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर 1 year, बट कभी कभी बिलिंग आता है, वो मेरे को भी आता है 30-40 rupees का. एल्गो ट्रेडर कैन बी सेटअप इन योर मोबाइल टू कंट्रोल योर ट्रेडिंग फ्रॉम एनीवेयर. एल्गो ट्रेडर क्लाउड ऑफर्स 100% ट्रू ऑटोमेशन. मतलब एक बार डाल के छोड़ दीजिए, 1 महीने तक आप कुछ मत कीजिए, और 1 महीने के बाद में आपको देखना. अभी जो आगे की स्लाइड्स बताने वाला हूँ, मैं उसी पे आ रहा हूँ मैं, कि बस एक बार मैंने जो है इक्विटी में वो सेटिंग डाल दिया, बस मेरा वो ट्रेड करता रहे, या करेंसी में डाल दिया, बस वो सेटिंग करता रहे, मुझे कुछ करने का जरूरत ही नहीं है, देन आई विल से इट्स अ ट्रू ऑटोमेशन. 1 महीने के लिए मैंने सेटिंग कर दिया, जैसे करेंसी का है, करेंसी में मान लो मैंने 2 पैसा का सेटिंग कर दिया, 1 पैसा का सेटिंग कर दिया, बस उसके बाद में बस मैं भूल जाऊँ उसको, मैं 1 महीने तक मैं देखू ही ना, और 1 महीने के बाद देखूँ कि मेरा कितना प्रॉफिट आया है, देन आई विल से इट्स अ रियल 100% ट्रू ऑटोमेशन. दैट इज पॉसिबल इन एल्गो ट्रेडर क्लाउड. सो ये उनमें मोटा मोटा डिफरेंस है. एल्गो ट्रेडर, एल्गो ट्रेडर प्राइम, क्लाउड एंड इन्वेस्टर. मंथली रेट, एनुअल रेट, इंस्टेंस, मतलब कितना चला सकते हो, सिंगल, मल्टीपल और सिंगल है. फैमिली अकाउंट, हाउ मेनी यू कैन यूज. अनकंट्रोल्ड चेन रिएक्शन चारों में नहीं है, चारों के अंदर आपका कंट्रोल चेन रिएक्शन है. मोड जो है एल्गो ट्रेडर लैपटॉप में चलेगा, प्राइम लैपटॉप में चलेगा, क्लाउड आपका लैपटॉप एज वेल एज क्लाउड में चलेगा, और एल्गो इन्वेस्टर जो है प्राइम और क्लाउड वालों के लिए फ्री है, क्योंकि ये सिस्टम में बिल्ट इन है. तो ये था आपका मोटा मोटा डिफरेंस. अभी जो मैं आपका एक नेक्स्ट टॉपिक में आ रहा हूँ मैं, ये अभी तक आपको कोई डाउट है, क्वेश्चन यू कैन आस्क. नाउ आई एम शिफ्टिंग टू टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग. ये एक नया कॉन्सेप्ट जो मैं लेके आ रहा हूँ, वो वाला मैं डिस्कस करूंगा. अभी तक कुछ आपको डाउट है, क्वेश्चन है, तो यू कैन आस्क मी एनीथिंग. Now, what is your suggestion? Can we go for algo investor now? आप थोड़ा थोड़ा purchasing करते रहो ना. It is like an SIP करते रहो, there is no problem. थोड़ी ना market नीचे नीचे जाता रहेगा, ऐसा कभी हुआ है क्या आज तक? आज तक ऐसा कभी भी नहीं हुआ ना. But then at the same time nobody knows कि what will be the bottom. Bottom can be tomorrow or bottom can be after 10 days also. Nobody knows. Even the goat doesn't know कि भाई क्या होने वाला है. तो थोड़ा थोड़ा SIP करते रहो, थोड़ा थोड़ा अपना 5-5, 2-2 शेयर खरीदते रहो, उसमें क्या प्रॉब्लम है? सर, मैं एल्गो प्राइम यूज कर रहा हूँ. सो इसमें अपने लैपटॉप से मैं चलाता हूँ, तो इसमें जो आपका ये इन्वेस्टर है, ये साथ में साइमल्टेनियसली चल जाएगा? हाँ, साइमल्टेनियसली चलेगा. वो सेटिंग जो है वो ललित आपका कर देगा, वो आपका सेटिंग कर देंगे, तो वो आपका चलेगा. वो एल्गो प्राइम के अंदर आपका एल्गो इन्वेस्टर आपका आराम से चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. दोनों की फाइल अलग अलग हो सकती है? दोनों की फाइल अलग अलग होगी, दोनों का एल्गो अलग अलग टाइम पे स्टार्ट चलेगा. जो भी टाइमिंग आप सेट करोगे, आप 9:50, 9:60 जो भी चलाओगे, उस हिसाब से वो करेगा. वो सेटिंग आपका, ये आपका लेट कर देगा. डोंट वरी अबाउट, मैं करवा लेता हूं. थैंक यू सर. बट दिस बाय प्राइस यू आर सेइंग, इफ इट इज थर्ड द 300 माइनस ए सेट ऑफ, यू हैव 25, इट हैज बिकम 275, देन अगेन टुमारो यू हैव टू रिवाइज द प्राइसेस. हां, यू हैव टू रिवाइज द क्वेश्चन. एक उन्होंने भी किया था ना, कि आज अगर 300 का अगर आपका प्राइस ट्रिगर हो गया और 275 का ट्रिगर हो गया, तो नेक्स्ट डे आप 300 पे तो स्टार्ट करोगे ना. तो नेक्स्ट डे को आपको 275 या 250 जो आपको प्राइस चेंज करना है, कर सकते हो आप. और एनी डे यू कैन चेंज एनी प्राइसेस. नो नीड कि आप 300 आपको एवरी डे रखना है. आज आपने 300 रखा है, कल आपको 305 रखना है या 280 रखना है, तो दैट यू कैन चेंज एनी टाइम. सो दैट यू हैव टू चेंज. सपोज
300 you kept it. Tomorrow 25 is bought, then let it continue like that. नहीं वो कैसे कंटिन्यू करेगा, कल 300 से फिर स्टार्ट करेगा ना, फिर वो कल वही बोल रहा दैट इट शुड स्टार्ट फॉर 300 स्टार्ट 200 से. नहीं तो नहीं हो सकता ना, वो एल्गो आपका वो पुराना वाला प्राइस को हिस्टोरिकल प्राइसेस को नहीं, मतलब दिस सिस्टम इज नॉट डिजाइन टू कीप दैट डेटा इन मेमोरी ना. जो आज का ट्रेडिंग वो आज खत्म हो गया और वो सिस्टम में से निकल जाता है, वो कल जब एल्गो वापस चालू करेगा तो कल का रीडिंग चेक करेगा ना, वो कल का मेमोरी का कल का जो डेटा है वो कल का है, मतलब आज का जो है वो आज का डेटा लेगा, वो कल क्या हुआ था उसको उसको मेमोरी में नहीं रखेगा, वो मेमोरी में नहीं सर, है उसमें एलटीपी डाल सकते हैं क्या? एलटीपी अगर डाल के हम एलटीपी हमने एलटीपी हमने जानबूझ के नहीं रखा है, जानबूझ के हमने एलटीपी नहीं रखा है कि एलटीपी में क्या है कि फिर वो हमारे ट्रेडिंग वाले कॉन्सेप्ट में घुस जा रहे हैं हम लोग, ठीक है ना. तो हमको ये एल्गो इन्वेस्टर के अंदर वो एलटीपी और बीटा जानबूझ के नहीं रखा, रखने में एक मिनट लगेगा इनको, वो कोड चेंज करने में मतलब 2 मिनट भी नहीं लगेंगे पीवी को. बट प्रॉब्लम ये है कि फिर अपन जो है ना मतलब इन्वेस्टर वाले प्रोडक्ट में ट्रेडिंग घुसा देंगे और वो सब पूरा कंफ्यूजन हो जाएगा. ये प्रोडक्ट लेट अस यूज ओनली फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, कि भाई मेरे को 300 पे ही बीपीसी खरीदना है और 400 पे ही मुझे बीपीसी बेचना है, चाहे कुछ भी हो जाए, आई विल नॉट बी टेम्पटेड एट ऑल. तो उसके लिए है, तो एक बार अपन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो अपने हाथ में है ना. खरीद लिया मान लीजिए एंड आप बोलते हो यार 325 रुपए बढ़ गया, मैं तो 325 में बेच दूंगा, तो बेच दो ना, वो कोई रोक नहीं रखा है, दैट यू कैन ऑलवेज प्लेस योर मैनुअल ऑर्डर. या मैनुअल वाला ऑप्शन तो हमेशा है, चाहे आप कुछ भी यूज कर ले, हां कभी भी निकल जाओ, लेकिन इसमें नहीं डालना चाहते थे, नहीं तो क्या होगा कि लोग है ना फिर वो पूरा खिचड़ी बन जाएगा, उधर भी चल रहा है इधर भी चल रहा है एंड देन समझ में नहीं आएगा कौन क्या कर रहा है. तो अभी क्या है कि अपना अपना GTT ऑर्डर, हाँ भाई ये मेरा लॉन्ग टर्म के लिए है और मेरा डेली के लिए मेरा एल्गो ट्रेडर है, ठीक है. सो नाउ कैन आई स्टार्ट विद माय द न्यू टॉपिक नाउ. वन क्वेश्चन रिगार्डिंग AWS क्लाउड, इज देयर एनी रिकमेंडेड सर्वर फॉर AWS क्लाउड? लाइक फॉर एग्जांपल देयर आर, आई हैव गॉट अ AWS क्लाउड अकाउंट इन जर्मनी, ओके. Now, can I use the same shell? Do I have another instance of EC2 on AWS Cloud Bombay? I'm not expert IT person. Let PV reply. PV, can you reply this thing? PV or any IT expert can reply ki whether any, I think you should be able to use any AWS, but PV, sir, are you there? I'm not too sure, but main isme comment karna chahunga. I think there should not be a problem in using the same server for this Elgo Trader. क्योंकि वो जर्मनी में है तो मे बी टाइम गैप थोड़ा सा हो सकता है. तो जब आप शेड्यूलर अपना सेट करेंगे सो आप अगर अपने उसमें टाइम सेट करके रख लें, जो भी हमारा वहाँ का सीईटी का टाइम डिफरेंस और आईएसटी का जो टाइम डिफरेंस है उसको अगर आप मैनेज कर लेंगे तो आई थिंक देयर शुड नॉट बी एन एनी इशू. मेरे हिसाब से भी नहीं होना चाहिए, यू आर राइट, नहीं होना चाहिए प्रॉब्लम. ओके थैंक यू. सो नाउ अभी जो मेरा नेक्स्ट जो टॉपिक है कि इट्स अ टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग. टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग का मतलब क्या है कि मतलब अभी क्या है कि हम लोग ना आर्बिट्रेरी ट्रेड कर रहे हैं, जैसे आपका करेंसी ले लो या आपका इक्विटी ले लो या कुछ भी ले लो, कि हाँ यार मुझे पता नहीं है कि मेरा प्रॉफिट कितने पे, मेरा प्रॉफिट बुक करना है या कितना सेट ऑफ होना चाहिए, या मतलब जो जिसके मूड में आया वो अपना फिगर डालता है और टेस्टिंग कर रहा है. तो आई वॉज ट्राइंग फॉर लास्ट आई कैन से 15 डेज कि मेरा एक ऐसा हो कि टारगेट हो, मतलब हर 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 स्क्वायर ऑफ में मेरा एक टारगेट हो कि भाई मेरे को हर ट्रेड ऑफ में मेरे को इतना पैसा आना चाहिए, तो मुझे थोड़ा एक रफली एक आइडिया लग जाएगा कि मेरे को एक दिन में मुझे कितना पैसा आने वाला है. सो उस वो कॉन्सेप्ट को जो है मैंने इसको डालने का कोशिश किया यहाँ पे. तो अवर जो हमारा जो पोर्टफोलियो है, जो हर एक का जो पोर्टफोलियो होता है उसमें क्या होता है, इट इज जनरेटिंग ओनली एनुअल डिविडेंड और अकेजनली योर कैपिटल अप्रिसिएशन होता है, जो हमारा नॉर्मली सब लोगों का जो हमारा पोर्टफोलियो है, किसी का 50 शेयर का है, किसी का 10 शेयर का है, किसी का 100 शेयर का है, या तो डिविडेंड आता है या कभी कभी कैपिटल अप्रिसिएशन होता है और कुछ नहीं होता. तो व्हाट आई एम सजेस्टिंग नाउ, टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग इन पोर्टफोलियो स्टॉक सो दैट आई कैन जनरेट एवरी डे मनी फ्रॉम ईच ऑफ द स्टॉक, दैट वॉज द आइडिया बेसिकली. तो क्या क्या सजेस्ट कर रहा हूं मैं कि आइडियली अवर पोर्टफोलियो शुड जनरेट रेवेन्यू एवरी डे लाइक एनी अदर बिजनेसमैन. आप कोई भी एक ग्रोसरी की शॉप देख लो, वेजिटेबल वाले की शॉप देख लो, इवन आप मुकेश अंबानी का भी देख लो, उनका टारगेट क्या होता है कि दे वांट टू मेक मनी एवरी डे. कोई भी आपको जो है वो प्रोडक्ट को वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रखता है वो. जैसे आपका इवन मुकेश अंबानी का एग्जाम्पल लो, उसका रिफाइनरी चल रहा है
आपका जामनगर में रिफाइनरी है, तो ऐसा नहीं है कि वो आज उसने क्रूड परचेज कर लिया और उस क्रूड को वो एक साल तक रखेगा और एक साल के बाद में उसको ट्रेड करेगा। उसको तो एवरी डे क्रूड प्रोसेस करना है और एवरी डे उसको पेट्रोल डीजल बेचना है। या आपका जैसे आपका वो ज्वेलरी वाला शॉप है, गोल्ड का शॉप है, वो एवरी डे अपना गोल्ड खरीदता है और एवरी डे गोल्ड खरीद के वो जितना अपना गोल्ड को हेज करके और वो अपना गोल्ड लोगों को बेच रहा है। तो ये जितने भी बिजनेसमैन है दे वांट रेवेन्यू एवरी डे, जबकि लेकिन जो हमारा रिटेल इन्वेस्टर है वो बिल्कुल डिफरेंट फिलॉसफी पर काम करता है। वो लॉन्ग टर्म हमारे लोगों के सामने दिमाग में घुसा हुआ है कि यार जो है मैंने ये शेयर ले लिया और मैं 10 साल के बाद बेचूंगा या 5 साल के बाद बेचूंगा। ठीक है, दैट स्ट्रेटेजी इज नॉट बैड, मैं नहीं बोल रहा हूँ स्ट्रेटेजी खराब है, बट टारगेट मेरा क्या है कि जो मेरा पोर्टफोलियो है वो कुछ तो पैसा निकाल के दे मेरे को हर दिन, थोड़ा थोड़ा पैसा निकाल के दे। अगर मान लो 10-10 रुपया भी निकाल के देता है तो यार 100 शेयर है तो 10 रुपया × 100 है ना, बोला मेरा रोज का 10,000 रुपया हो गया तो आई विल वेरी हैप्पी कि यार चलो कुछ पैसा तो आ रहा है। तो वो कॉन्सेप्ट मैंने लाने की कोशिश किया इसके अंदर। तो यूज फॉलोइंग स्ट्रेटेजी टू जनरेट डेली रेवेन्यू फ्रॉम योर पोर्टफोलियो स्टॉक्स। सबसे पहले क्या करना है, मेक ए लिस्ट ऑफ ऑल योर पोर्टफोलियो स्टॉक्स इन द जॉबिंग फाइल। आपके पास 50 शेयर है, 30 शेयर है, 20 शेयर है, लॉन्ग टर्म के है, शॉर्ट टर्म के है, कुछ नहीं है, पहले एक आप लिस्ट बना लो आप सारे के सारे आपका जो है ये भाई ये मेरे स्टॉक है मेरे अकाउंट के अंदर। देन कीप द मैक्सिमम क्वांटिटी एज 20% और 10% और 5%, कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक आप ना मैक्स क्वांटिटी, जैसे आपके पास मान लो रिलायंस के आपके पास 2,000 शेयर है, अब 2,000 शेयर है तो 50 शेयर का मैक्स क्वांटिटी रख लो, 100 शेयर का रख लो, 200 शेयर का रख लो, आपके ऊपर है। यू कीप दैट एज ए मैक्स क्वांटिटी एज द सम परसेंटेज ऑफ ईच पोर्टफोलियो स्टॉक होल्डिंग एंड रिक्वायर्ड नॉशनल ट्रेडिंग कैपिटल फॉर टेकिंग और गिविंग डिलीवरी इन केस ऑफ वन वे मूवमेंट। हो सकता है जैसे आपने इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो, मान लो 10% के अब रिलायंस के आपके पास 1,000 शेयर थे और 100 शेयर से आप ट्रेडिंग कर रहे हो, तो हो सकता है कि वो उस दिन एकदम से 5% बढ़ जाए तो फिर आपको डिलीवरी देना पड़ेगा, तो उसके लिए आप तैयार रहना चाहिए। और अगर मान लो उस दिन वो 10% और गिर गया तो देन यू शुड बी रेडी टू टेक द डिलीवरी ओनली, बट हमारा टारगेट है हम उसमें से पैसा जनरेट करना है। सो कीप बाई एंड सेल क्वांटिटी एज 1/5 ऑफ द मैक्स क्वांटिटी। कहने का मतलब है कि अगर आपने जैसे 100 शेयर रखा रिलायंस के, आपके पास 1,000 शेयर है आपके पास में आपके अकाउंट के अंदर जो आप पिछले 5 साल से इसको चला रहे हैं, और आपने 100 शेयर का उसका मैक्स क्वांटिटी रखा है, तो 100 शेयर का जो 1/5 है यानी कि 20 शेयर को आप बाय सेल क्वांटिटी मान के चलो आप, कि मेरे को 20-20 शेयर के मैं 5 ट्रेड करूंगा तो मेरा 100 क्वांटिटी पहुंचेगा मेरा। तो कीप 1/5 ऑफ योर मैक्स क्वांटिटी एज द बाय एंड सेल क्वांटिटी। यू कैन कीप 1/10 ऑल्सो, यू कैन कीप 1/8 ऑल्सो, ये आपके ऊपर है, बट दिस इज जस्ट अ सजेशन है। देन फाइंड आउट योर एवरेज ITR ऑफ योर स्टॉक्स फ्रॉम डे हाई डे लो इन गूगल शीट। गूगल शीट के अंदर आप ये फार्मूला डाल सकते हो आप में कि कल का जो डे हाई और डे लो क्या था, उसके बेसिस आपको ITR निकल के आ जाएगा। यू कैन टेक इवन 15 डेज ITR फ्रॉम द एनी चार्ट और फ्रॉम द ट्रेडिंग व्यू, आपका वहां से निकाल सकते हो, कहीं से भी ले सकते हो, और यू कैन डे द योर यस्टरडे डे हाई एंड डे लो, उसके बेसिस पर अपना ITR कैलकुलेट कर लो आप, और उस ITR का 1/3 या 1/4 जो है वो आपका सेट ऑफ रहेगा। जैसे कि मान लीजिए अगर जैसे आपका भारती है, भारती का आपका कल का जो ट्रेडिंग है जो डे हाई और डे लो था आपका 30 रुपया था, तो 30 रुपया अगर है तो उसका 1/4 या 1/3 यानी 5 रुपया, 7 रुपये, 10 रुपये वो आप उसका सेट ऑफ रख लो फॉर दियर 1/5 ऑफ क्वान्टिटी। तो जितने आपके ये स्क्वायर ऑफ होंगे वो आपको उतना उतना पैसा आना चाहिए। तो कीप LTP एज द बाई एंड सेल रेट। यहाँ पे बिड एंड ऑक्स नहीं डालना आपको, तो बिड एंड ऑक्स में डालने में प्रॉब्लम क्या था कि 2 चेन रिएक्शन चालू हो जाते हैं बिड और ऑक्स वाले में, और अगर आप जो डिफरेंट आप रेट डालते हो जैसे आपने 700 और 702 का रेट डाला तो 2 चेन रिएक्शन चलेंगे, एक 700 वाला चेन रिएक्शन चलेगा, 702 वाला चेन रिएक्शन चलेगा, हमको वो नहीं चाहिए, हमारे को एक ही चेन रिएक्शन चाहिए। तो एक चेन रिएक्शन आपको LTP पे मिलता है सदा, क्योंकि LTP एक ही रेट है, तो एक ही रेट पे वो बाई सेटअप लेता है और सेल सेटअप लेता है, तो एक चेन रिएक्शन चलेगा। तो कीप LTP एज द बाई एंड सेल रेट। नाउ यू शुड बी मेंटली रेडी टू टेक डिलीवरी और गिव डिलीवरी ऑफ मैक्स क्वांटिटी इन केस ऑफ वन वे मूवमेंट। अब रिलायंस जैसे मैं बोला कि उस दिन हो सकता है 5% ऊपर चला जाए या नीचे चला जाए तो डिलीवरी दे देना, तब भी कितना दिया आपने, 10% ही आपके स्टॉक का दिया ना, ऐसा तो नहीं है कि वो आपका 10% जाने से आपका रिलायंस आपके पोर्टफोलियो से खाली हो जाएगा। अरे 10% तो आपको दूसरे दिन ही आपको वापस मिल जाएगा, तीसरे दिन आपको वापस मिल जाने वाला है। तो 10% अपने को उसको जो है अपने जो है ना मशीन में लगा दिया है, मतलब आपकी जो 100 मशीनें चल रही है फैक्ट्री के अंदर और 100 मशीनों में आपने 10% का अपना पोर्टफोलियो डाल दिया, एंड नाउ दे आर वर्किंग फॉर यू टू जनरेट द मनी। Your each stock should generate 1,000 to 2,000 per day, depending on max quantity, trading capital, buy sell quantity, and set off. Roughly जो है आपको 500, 1,000,
हर शेयर का आपको आना चाहिए एक दिन के अंदर। अगर ये आप जो सेट ऑफ लेके चल रहे हो, तो अगर आपने 10 शेयर हैं या 20 शेयर आपके अकाउंट में है और थोड़ा क्वांटिटी अगर आप ठीक ठाक है, तो आराम से आपको 1000 से 2000 रुपए पर डे पर शेयर में आना चाहिए। आप आना चाहिए, आएगा ये नहीं बोल रहा हूं मैं, आना चाहिए। कीप मैनुअल एडजस्टमेंट वेयर एवर रिक्वायर्ड टू बुक अर्ली प्रॉफिट और इंक्रीज ट्रेड। कभी भी आपको जैसे लगेगी नहीं यार मेरे को तो प्रॉफिट आ गया है, मेरा निकल जाना है, तो निकल जाओ, बुक प्रॉफिट करके बाहर निकल जाओ। या आपको रेट बढ़ाना है तो मैनुअली यू कैन ऑलवेज डू द एडजस्टमेंट, और नहीं भी करोगे तब भी चलेगा, तब भी आपका आपका जो मशीन पैसा जनरेट करता रहेगा। सो दिस वाज द स्ट्रेटजी। और अभी जो मैं थोड़ा सा इसमें जो डाइवर्शन होकर ये बता रहा हूँ कि वाई इक्विटी ट्रेडिंग इज प्रेफर्ड वर्सेज फ्यूचर ट्रेडिंग। हमारे काफी लोग जो है फ्यूचर ट्रेडिंग करते थे, अब फ्यूचर ट्रेडिंग में हम लोग बहुत फंसे हैं, एंड वाई इक्विटी ट्रेडिंग इज प्रेफर्ड वर्सेज फ्यूचर ट्रेडिंग, आज उसको मैं आपका लॉजिक बता रहा हूँ। मैं नंबर वन, द एक्सपेंस रेशियो इन इक्विटी डिलीवरी वर्सेज इक्विटी इंट्राडे वर्सेज फ्यूचर ट्रेडिंग इज 13:2:1। यानी कि कहने का मतलब है कि फ्यूचर ट्रेडिंग में अगर आपका 100 रुपया खर्चा हो रहा है, तो इंट्राडे ट्रेडिंग में आपका 200 रुपया होता है और डिलीवरी के अंदर आपको 1300 रुपया, यानी 1300 का खर्चा होता है। ये तो एक फैक्ट है, ये दिस इज मेनली बिकॉज ऑफ एसटीटी डिफरेंस। गवर्नमेंट जो एसटीटी ज्यादा चार्ज कर रही है, ये मैंने ब्रोकरेज तीनों में जीरो माना है, उसके बाद में भी आपका 13:2:1 का फर्क आ रहा है, मेनली बिकॉज ऑफ एसटीटी डिफरेंस। गवर्नमेंट एसटीटी जो है डिलीवरी में बहुत ज्यादा चार्ज कर रही है, तो उस वजह से अगर हम देखें तो आपका इक्विटी ट्रेडिंग प्रिफर्ड नहीं है। लेकिन फिर भी क्यों है मैं बताता हूँ आपको। नंबर एक तो यह है कि इनकम टैक्स जो है इक्विटी डिलीवरी में 15% लग रहा है, और इंट्राडे इक्विटी इंट्राडे और फ्यूचर ट्रेडिंग में वो 30% लगता है। तो सीधा सीधा आपको एक तो यहाँ पे 50% का फायदा हो रहा है, इनकम टैक्स में आपको एडवांटेज है। दूसरा, ऑल्दो देर इज क्विक प्रॉफिट इन फ्यूचर्स, बट देर इज इक्वल पॉसिबिलिटी ऑफ गेटिंग स्टक इन फ्यूचर्स इन केस ऑफ अनफेवरेबल मूवमेंट विच इनवेरेबली हैपेंस। आप दो दिन तीन दिन या दो चार बार तो आप दो दो तीन तीन रुपए का प्रॉफिट करके निकल जाओगे, लेकिन एक ना एक दिन आप जरूर फंसोगे, जबकि वो सीधा शेयर जो है आपका फ्यूचर है तो 20 रुपए गिर जाएगा या 20 रुपए ऊपर चला जाएगा, एंड देन यू विल बी स्टक, एंड देन यू विल यू हैव टू कीप होल्डिंग दैट पर्टिकुलर लॉट ऑफ द फ्यूचर, और उसकी वजह से इनवेरेबली प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी आप जो है इक्विटी ट्रेडिंग कर रहे हो, तो वॉट यू कैन डू, यू कैन ट्रेड इन 1/3 और अप टू 1/10। यानी कि अगर आपका जैसे यूपीएल है, यूपीएल का अगर 1300 का लॉट है, तो 1300 के लॉट का आप 130 शेयर से आप ट्रेड करो ना, क्या प्रॉब्लम है। दैट मींस आपको जब तक वो 10 टाइम्स नहीं करेगा तब तक भी सिचुएशन विल बी अंडर कंट्रोल, यू विल बी एबल टू एवरेज इट आउट। बट अगर आपने फ्यूचर में ट्रेड किया तो आप एक फ्यूचर ले लोगे, दो फ्यूचर ले लोगे, तीसरा फ्यूचर आते तो आप चुप होकर बढ़िया हो गए यार, अभी मैं क्या करूँ, ये तो बहुत गिर गया है। जबकि इक्विटी में आपको ये प्रॉब्लम नहीं आने वाला, इक्विटी में यू कैन कंट्रोल योर एवरेजिंग, योर ट्रेड्स एंड एवरीथिंग। प्रॉफिट थोड़ा कम है बट things will be in your control. You can easily hedge your position by selling OTMC or PE in case of unfavorable movements for covered call and cash secured put in case of equity. Equity में हम आराम से देखो कि यार ये तो मेरा वास्तव में out of control जा रहा है, CE बेच दीजिए या PE बेच दो, and then you can go for covered call, cash secured, everything is possible. Future में थोड़ा बहुत ज्यादा मतलब it's a very very volatile type चीज है। तो नाउ आई स्टार्टेड प्रेफरिंग इक्विटी ट्रेडिंग बिकॉज अभी सारी चीजें मेरे कंट्रोल में चल रही है। तो ये थे मेरे दो व्यू कि कैसे आपको पोर्टफोलियो स्टॉक में करना है और कैसे आपको इक्विटी ट्रेड। अभी एक मैंने आपको जो है ये बता रहा हूं, मैं मेरा जो टारगेट है कि 2000 रुपीज पर स्क्वायर ऑफ ट्रेड में मेरे को मिले, जो मैंने अभी टारगेट बेस बताया था उसमें मेरा है, मैं चार स्लाइड बताऊंगा मैं आपको कि इसमें मेरा जो है कि 2000 रुपए मेरे को पर स्क्वायर ऑफ ट्रेड में मुझे मिलना चाहिए, ठीक है, लाइक ए वर्चुअल एटीएम मशीन। तो मेरा टारगेट क्या है, मुझे 20,000 रुपए पर डे आना चाहिए। तो ये मैंने एक सेटअप बनाया, इस सेटअप में अगर आप देखोगे क्लोजली, अगर इफ यू ऑब्जर्व इट, यू विल सी कि ईच स्क्वायर ऑफ इज गिविंग मी 2000 रुपीज। यानी कि जैसे भारतीय एयरटेल है तो बाई एंड सेल क्वांटिटी 400 है, सेटअप मैंने 5 रखा है, एंड मैक्स क्वांटिटी मैंने उसका 10 times रखा या 5 times रखा हुआ है। तो 400 है तो मैक्सिमम 2000 बाई करूंगा या सेल करूंगा, और मेरे को ईच स्क्वायर ऑफ में मेरे को आई एम गेटिंग ए 2000 रुपीज प्रॉफिट। तो मेरे 10 ट्रेड भी अगर ऐसे हो गए, ये मेरे टोटल यहाँ पे 3, 2, 5 और 10 मैंने स्क्रिप्ट डाले हुए हैं, अगर हर एक के अंदर एक एक भी मेरा स्क्वायर ऑफ ट्रेड हो गया एक दिन के अंदर, तो मेरे को 20,000 रुपए आ गए। सो दिस इज अ टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग। तो नाउ अभी जो मैं ट्रेडिंग कर रहा हूँ, मैं खुद अपना पर्सनली बता रहा हूँ, आई एम शिफ्टिंग टू द टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग। अभी मैंने आपको 2000 का बताया, अभी मैं आपको 2-3 स्लाइड और बताऊंगा जिसमें मैंने फिगर थोड़े कम किए हैं, और मेरा फेवरेट क्या है मैं वो बताने वाला हूं। तो ये जो है
ये मैंने रखा है 2000 रुपए पर स्क्वायर रुपए मेरे को आना चाहिए, चाहे वो आपका यूएसडी हो, चाहे कोई भी इक्विटी हो, चाहे टीसीएस हो, चाहे जी टेली हो, यू कैन हैव योर शेयर, यू कैन हैव योर रिलायंस और एचडीएफसी और एनी शेयर विच यू वांट टू कीप, एंड कीप अ टारगेट कि मेरे को हर एक के अंदर मुझे इतना पैसा चाहिए। ये नहीं है कि किसी में तो आ रहा है 100 रुपया, किसी में आ रहा है 500 रुपया, कुछ पता नहीं चल रहा है, पूरी खिचड़ी बनी हुई है। तो दिस इज अ टारगेट बेस्ड ट्रेडिंग कि हाँ यार आज दिन के मेरे 10 ट्रेड हो गए, मेरा 20,000 रुपया आ गया, आई एम हैप्पी एंड मुझे कुछ नहीं करने का है। तो कैपिटल रिक्वायर्ड, अभी काफी लोगों ने पूछा इसमें आपको कैपिटल कितना जरूरत पड़ेगा, तो कैपिटल रिक्वायर्ड क्या है कि इट इज आई एम टेकिंग रिस्क ऑफ अप्रोक्सीमेटली 2 लॉट्स। जैसे भारतीय एयरटेल है, तो भारतीय एयरटेल का मेरा 2000 का है, तो ये 950 का एक लॉट है, तो 2 लॉट का मेरा यहाँ पे कैपिटल है। BPCL 1800 का लॉट है, 2000 का है। गोदरेज प्रॉपर्टी 325 का है, तो ओनली 250 का जा रहा है। तो यू हैव टू जस्ट डू ए मैनुअल कैलकुलेशन और मे बी एक्सेल फाइल में कैलकुलेट करके दे लो कि मेरे को कितना मेरा रिस्क हो सकता है। बट मेरा जो है ये है कि मतलब यू कैन कीप दिस सेटिंग विच इज क्वाइट, मतलब थोड़ा सा 50 लाख 75 लाख का कैपिटल है तो यू कैन इजिली डू दिस ट्रेडिंग। तो सेल एंड बाई क्वांटिटी जो मैंने बताया था 2000 रुपीज ई स्टॉक में ई स्क्वायर ऑफ में मेरे को आना चाहिए। तो बाई एंड सेल क्वांटिटी इंटू बाई सेल सेट ऑफ इज इक्वल टू 2000 रुपीज। एलसी मैंने रखा है 9% बिलो सीएमपी, यूसी रखा है 9% अबोव सीएमपी, LTR रखा है 5% बिलो CMP एंड UTR रखा है 5% अबोव। ये फार्मूले मैंने सीधा जॉबिंग फाइल में डाल देता हूँ मैं, और वो अपने आप जो है वो एवरीडे अपना कैलकुलेट कर लेता है। वो अभी जो मैंने लेटेस्ट जो डाला था कि इवन आपका जॉबिंग फाइल के अंदर यू कैन पुट द फार्मूला एंड एल्गो इज रीडिंग द फार्मूला ऑल्सो। अर्लियर वी हैड अ डाउट कि वेदर फार्मूला इट विल रीड और नॉट, बट आई हैव टेस्टेड इट नाउ, योर एल्गो विल रीड योर फार्मूला, यू कैन पुट एनी फार्मूला एंड जो वैल्यूज आ रहा है वो उसी को उठाता है, वो फार्मूला को नहीं उठाता है। मैक्स बाय एंड सेल क्वांटिटी आई केप्ट एज 5 × buy × sell quantity। मैक्स प्रॉफिट और लॉस इज इक्वल टू 5 × 2000 पर स्क्वायर ऑफ। तो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना आएगा, क्योंकि 5 का मेरा ज्यादा सेट ऑफ जा रहा है, तो एक स्टॉक के अंदर मेरे को मैक्सिमम 10,000 रुपये आ सकता है, और मैक्सिमम इट विल बी द नंबर ऑफ जितने स्टॉक है उसके हिसाब से मेरा मैक्स प्रॉफिट और स्टॉप लॉस मेरा आएगा। यू कैन जनरेट 20,000 रुपीज पर डे इफ ओनली 10 स्क्वायर ऑफ टेकन प्लेस ड्यूरिंग द डे। मतलब 10 भी अगर आपके स्क्वायर ऑफ हो गए तो आपको 20,000 रुपये इसमें आ जाएगा, और हर पे टारगेट आपका फिक्स है, कोई मतलब ये नहीं है कि किसी में 100 आ रहा है, किसी में 200 आ रहा है, ऐसा नहीं है। बट ट्रेड विल बी वेरी लेस, हाँ, तो लेट ट्रेड बी लेस बट प्रॉफिट शुड बी हाई इन ईच स्क्वायर ऑफ, दैट इज द टारगेट। यूजर कैन मैनुअली स्क्वायर ऑफ पोजिशन व्हेनेवर इज गेटिंग रीजनेबल प्रॉफिट। कभी भी आप चाहो बाहर निकल जाओ, आ जाओ, वो आपके ऊपर है। दिस सेटअप विल गिव एम्पल अपॉर्चुनिटी टू हैज योर पोजिशन थ्रू ऑप्शंस। ये चल रहे हो तो आप आराम से जो है सोच के समझ के you can take your hedging position, aapko call bechna hai, put bechna hai ya khareedna hai, anything you can do it because the trades are very less. If you reach to maximum quantity, jaise aapko jaise bharti airtel mein chalu kiya aur aap dekhe mere to 2000 share mere khareedne mein aa gaye, take a straight away control and view and sell or buy your CRP. matlab agar buy ho gaya hai to ya to aap C khareed lo ya P bech do, aapko dono mein se jo hai contrarian view you can take. डोंट वरी अबाउट वन वे मूवमेंट, ये मैं अगेन बता रहा हूँ, डोंट वरी अबाउट वन वे मूवमेंट। इफ यू आर विलिंग टू गिव और टेक डिलीवरी, किसी भी डायरेक्शन में जाने तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, योर एवरेज रिटर्न विल बी सिग्निफिकेंटली हाई सिंस लार्ज कैप शेयर्स टेंड टू कम बैक टू मीन प्राइसिंग। लार्ज कैप स्टॉक जो होते हैं, चाहे वो HDFC बैंक है या इन्फोसिस है या TCS है, कभी भी ऐसा नहीं होता है कि वो वन वे डायरेक्शन में जाते जाते जाएंगे। 3 दिन 2 दिन आपको वन वे जाएंगे, लेकिन वापस आपको वो एवरेज प्राइसिंग आ ही जाते हैं। तो अगर आप डिलीवरी ले रहे हो दे रहे हो तो कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। और मेरे को जो सबसे ज्यादा पैसा जो मेरे पास आया है वो उसी में आया है जिसमें मैंने डिलीवरी ली या डिलीवरी दी है, चाहे वो UPL हो, चाहे TCS हो, चाहे GTLE हो, भारतीय एयरटेल हो। वेन एवर आई हैव टेकन द डिलीवरी और आई गिवन द डिलीवरी, आई मेड ए ह्यूज प्रॉफिट इन दैट वन। तो इंट्राडे में मनी रिक्वायर्ड, मनी विल बी, मतलब फंड इज रिक्वायर्ड, मनी विल बी दैट यू शुड बी इन अ पोजीशन टू टेक अ डिलीवरी ऑफ 2 लॉट्स। टू लॉट्स तो आते नहीं है एक दिन में कभी भी, तो 15-20 लाख रुपए का अगर आपका कैपिटल है तो यू कैन डू इजीली। और इतना स्टॉक आपके पास होना चाहिए कि मतलब कम से कम एक एक लॉट तो आपके अकाउंट में होना चाहिए ना, एक एक लॉट अगर इनका है तो देन यू कैन गो फॉर दिस। अगर आपके पास छोटा है तो देन वी विल गो फॉर अ नेक्स्ट स्लाइड। तो ये हो गया बड़ा, अगर आपके पास थोड़ा कैपिटल ज्यादा है, शेयर्स आपके अकाउंट में ज्यादा है, यू कैन डू इट सर, और वी कैन गो फॉर 10 इक्विटी। हां या तो आपका तो नियर अबाउट 50-60 लाख जरूरत पड़ेगा।
नहीं वो नहीं होता ना, सारे के सारे में नहीं होता ना कभी भी, ये एवरेज का बात कर रहे हैं अपन, ऐसा थोड़ी ना होता है कि सारे के सारे शेयर आपके जो है नीचे गिर जाएंगे, ऐसा कभी भी नहीं होता। अरे भाई देखिए ना, आपने जैसे भारतीय एयरटेल का ₹5 का सेट ऑफ रखा है, और ₹5 का सेट ऑफ यानी कि ₹50 गिरेगा तो 2000 शेयर आपके आएंगे, नहीं ₹25 गिरेगा तो 2000 शेयर आएंगे, क्योंकि ₹400 का आपका क्वांटिटी है। तो भारतीय एयरटेल ₹25 गिरे, फिर आपका TCS ₹200 गिरे, UPL भी आपका ₹25 गिरे, तो ये सारे के सारे ऐसा थोड़ी ना गिरने वाले हैं। गोदरेज प्रॉपर्टी ₹200 एक दिन में गिरे तो 250 शेयर आएंगे, तो ऐसा तो कभी भी नहीं होता। एवरेज में क्या है कि कोई दो आ जाएगा, कोई एक हो जाएगा, कोई तीन ट्रेड हो जाएंगे, तो ठीक है। तो इतना तो फिर कैपिटल, जब आपको प्रॉफिट भी अगर ₹20,000 चाहिए तो थोड़ा सा तो कैपिटल रखना पड़ेगा ना। 20,000 का रिटर्न पता है कितना होता है, मतलब कि ₹1 करोड़ अगर ट्रेडिंग कैपिटल है तो उस पर भी अगर ₹20 का अगर प्रॉफिट ले हम, तो यू कैन कैलकुलेट आपका ROI कितना आएगा। नाउ आई कैन नॉट से अबाउट दिस ROI थिंग बिकॉज ऑफ सेबी रेगुलेशन, बट यू कैन कैलकुलेट इजीली कि एक दिन में अगर आपको 20,000 या ₹10,000 आ रहा है आपके कैपिटल के ऊपर, तो आपको कितना रिटर्न आ रहा है, यू कैन जस्ट कैलकुलेट। नाउ अभी मैं देख रहा हूँ कि अब 2000, ये आपको लग रहा है 2000 तो बहुत ज्यादा हो रहा है, ₹2000 का शायद ट्रेड मेरे बहुत ज्यादा हो जाए, तो मैंने 1000 का लगाया, तो ₹1000 मैंने जो है ये वाला बनाया। इस पर मैंने क्या किया, पहले वाले में भारतीय देखोगे तो उसमें था मेरा ₹400 और ₹5 का सेट ऑफ, यहाँ मैंने रखा है ₹250 और ₹4 का सेट ऑफ, यहाँ मैंने सारे 1000 का मैं टारगेट लेके आ गया हूँ कि हर ट्रेड के अंदर मुझे ₹1000 आए, यानी कि मैंने मेरा टारगेट मैंने थोड़ा कम कर लिया जिससे कि मेरे ट्रेड थोड़े में ज्यादा हो जाए। तो यहाँ पे मेरे 1 or 2 लॉट से काम हो जाएगा, पहले वाले में कम से कम 2 लॉट चाहिए थे, यहाँ पे 1 or 2 लॉट में मेरा काम हो जा रहा है। यहाँ मैंने मेरा टारगेट रखा है पर स्क्वायर रुपए मुझे ₹1000 आना चाहिए, तो 1000 के हिसाब से ये कैलकुलेशन है, मैक्स बाय 5 क्वांटिटी मैक्स प्रॉफिट इतना आएगा। तो इसमें अगर आपको 20 ट्रेड हो गए, 20 स्क्वायर ऑफ अगर एक दिन में हो गए, तो आपके ₹20,000 बन जाएंगे। ये इनवेरिएबली तब अच्छा बनता है जब वो आपका शेयर थोड़ा वोलेटाइल हो, अगर वन वे मूवमेंट होगा तो इतना नहीं होगा, लेकिन अगर जैसे अब 1000 पॉइंट गिर गया मार्केट, फ्राइडे को गिरा था, या 1000 पॉइंट बढ़ गया, तो इतने नहीं होते हैं, लेकिन जिस दिन आपका मार्केट 400-500 पॉइंट ऊपर नीचे होता है, तो उस दिन तो आराम से आता है पैसा, उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, नहीं तो फिर आपको डिलीवरी लेना पड़ता है, डिलीवरी देना पड़ता है। दिस इज अ मॉडरेट सेटअप, ट्रेड्स विल बी नाइदर लेस नॉट टू मेनी, एंड देन बाकी तो सेम है। तो ये था आपका ₹1000 पे। अभी आप बोलते हो नहीं मुझे तो 1000 नहीं चाहिए, मेरे को तो ट्रेड ज्यादा चाहिए, जैसे हम करेंसी में नहीं कर रहे हैं, 1 पैसा पे 2 पैसा पे हमारे 100 ट्रेड हो रहे हैं, 200 ट्रेड हो रहे हैं, तो उसके हिसाब से फिर मैंने मेरा नेक्स्ट स्लाइड बनाया। इसमें मैंने रखा है ₹250 का, मेरे को 250-250 रुपया पर ट्रेड में आएगा तो आई एम हैप्पी, बट मेरे ज्यादा ट्रेड होने चाहिए, मुझे तो मजा आता है स्क्रीन ट्रेड में देखते रहूं, मुझे 250-250 रुपया आता रहा, आई एम वेरी हैप्पी। तो देन ये मैंने उसका बनाया सेटअप, इसमें मैंने रखा है मेरा 10,000 का पर डे का टारगेट है, और इसमें आप देखोगे तो क्वांटिटी मैंने कम कर दिया, सेटअप भी मैंने कम कर दिया, यहाँ पे बाई क्वांटिटी रखा है 100 और बीपी भारती में सेटअप रखा ₹2.5, तो हर ट्रेड में मेरे को ₹250-250 आता था, लेकिन इसमें मेरा बहुत ट्रेड होने वाला है। तो इसके अंदर जो है ये मैंने लगा है कि अगर आपके जो है 40 ट्रेड अगर आपके हो गए विच इज क्वाइट पॉसिबल, क्योंकि आपका सेटअप बहुत कम है, तो 40 शॉट तो आपके होने ही होने चाहिए, तो आपको ₹10,000 आराम से आ जाएगा, ज्यादा भी आ जाएगा, उससे 20,000 तक वाला फिगर भी आप निकल जाओगे, लेकिन ₹10,000 तो आपको इसमें आना चाहिए। क्या आपको आवाज नहीं आ रहा ठीक से? नहीं, लॉट का नहीं है ये, फिर मैंने क्वांटिटी में नहीं रखा कि मैं एक लॉट तो जा रहा हूं ना, 1300 नहीं, लॉट का कॉन्सेप्ट है, लॉट का कॉन्सेप्ट नहीं रखा है, बट वो मेरे बैक ऑफ द माइंड में वो आइडिया चल रहा है। अब जैसे UPL का लॉट 1300 का है तो 1000 जा रहा है, ठीक है, भारतीय एयरटेल का लॉट 950 का आता है तो 1000 गया, तो ऑलमोस्ट एक लॉट के आसपास की क्वांटिटी है, अप्रोक्सीमेटली 1 लॉट के आसपास है, बट किसी में नहीं भी है, किसी में जैसे IDFC में एक लॉट बन जा रहा है 10,000, अभी 11,100 का लॉट होता है 10,000 रखा है, बट आपका गोदरेज प्रॉपर्टी में नहीं है, गोदरेज प्रॉपर्टी में 100 ही लिया है मैंने, जबकि 325 का लॉट होता है इसका, ठीक है ना। तो ये थोड़ा मैनुअल एडजस्टमेंट कर सकते हो, मैंने एक आपको आइडिया दे रहा हूँ, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ये आई एम गिविंग यू एन आइडिया कि छोटा ट्रेड अप रखोगे ज्यादा प्रॉफिट, ये ज्यादा ट्रेड होने वाले हैं, या आपको कम लेने हैं और आपको ज्यादा प्रॉफिट लेना है, तो ये आपके ऊपर है। तो ये मैंने 3 बताया मैंने आपको, अभी मैं क्या कर रहा हूँ मैं वो बता रहा हूँ मैं आपको, ये तो 3 तो मैंने आपको बता दिया, 250 का बताया, एक 1000 का बताया, एक 2000 का बताया, अभी मैं जो यूज कर रहा हूँ मैं वो बता रहा हूँ, ये है मेरा वाला सेटअप, मैं कर रहा हूँ ₹600 के ऊपर, ₹600 मैंने अपना टारगेट रखा है कि हर एक के अंदर मेरे को ₹600 आना चाहिए और मेरा ₹15,000 आराम से बनना चाहिए, और वो मेरा बन रहा है।
कभी हो सकता है कम आ जाता है, कभी ज्यादा आता है, बट एवरेज में मेरे को देख रहा हूँ मेरा इतना पैसा मेरे को आ रहा है। हाँ कभी कभी मुझे डिलीवरी, अब जैसे यूपीएल था या भारती था, वो फ्राइडे को गिरे काफी, फ्राइडे को थर्सडे को गिरे तो मुझे डिलीवरी लेना पड़ा, लेकिन कुछ वाले शेयर में वो दो दिन के अंदर ही जो है वो डबल प्रॉफिट देके जाते हैं, क्योंकि एकदम से वो वापस 2% ऊपर बढ़ता है वो, तो जब 2% बढ़ता है तो ह्यूज प्रॉफिट आता है उसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने जो है 600 रुपए का सेटअप रखा है, विच आई फाइंड एज ए वेरी रीजनेबल। मैं ये कर रहा हूँ, अब आपके ऊपर है, आप 200 रुपए 100 रुपए रखो, 250 रखो, 300 रखो, 500 रखो, बट यू शुड हैव अ टारगेट फॉर ईच स्क्रिप्ट। हर स्क्रिप्ट में आपको होना चाहिए कि मुझे इतना पैसा आना चाहिए, तब आपको लगेगा कि हाँ यार अभी मैं जो काम कर रहा हूँ ना रियल एक बिजनेसमैन की तरह काम कर रहा हूँ। ये नहीं है कि इसमें तो 1000। हाँ क्या बोलिए सर, एक क्वेश्चन था, इसमें जो आप ट्रेड टाइप रखते हैं वो क्या ऑल सीएनसी होता है? नहीं नहीं, ऑल मैं एमआईएस में करता ही नहीं कभी काम। MIS में I never trade in MIS because I believe in taking the delivery or giving the delivery. क्योंकि जब मैं delivery देता हूँ या delivery देता हूँ ना, तो वो मेरे को दुगना तिगना profit देता है एक या दो दिन के बाद में। जब भी जैसे मान लो आज जैसे UPL मान लो गिर गया, तो delivery by default ही है उसमें। हाँ तो CNC में delivery आता है ना, तो I take the delivery. That is the reason I keep CNC only because I am willing to take the delivery. I am willing to give the delivery. मेरे पास मेरे portfolio में ये सारे के सारे share हैं। ये सारे के सारे शेयर मैं खरीदने को तैयार भी हूँ और बेचने को तैयार भी हूँ। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनसे कोई मोहब्बत नहीं है या कोई इनसे दुश्मनी नहीं है। ये आर दे आर जस्ट माय मशीन्स इन माय फैक्ट्री। 12 मशीन मेरी फैक्ट्री में चल रही हैं और 12 की 12 मेरे जो है ये फैक्ट्री मशीनें मेरे पैसा जनरेट करना चाहिए। कोई सर आप इसको इंट्राडे रख के 3-1 बजे कॉल कर सकते हैं ना वापस इंट्राडे से करके, क्योंकि तो नहीं, नहीं, वो अरे यार सवाल ये है ना कि सवाल ये है कि एल्गो ट्रेडर अपन ने क्यों बनाया है कि मेरा काम मैं सवेरे लगा दूं और भूल जाऊं मैं। नहीं सर, टारगेट अपना क्या है मेरे को अगर इंट्राडे करना है यार, अगर उसके सामने बैठे रहना है लैपटॉप के सामने, तो फायदा क्या हुआ मैं? नहीं बैठना नहीं है सर, सुबह आपने सबको इंट्राडे कर दिया और 3 बजे आपने उसको स्क्वायर करते, जिसको आपको डिलीवरी आप उसकी ले ली अपनी डिलीवरी कर सकते हो, कर सकते हो, कर सकते हो, लेकिन मेरे को जब डिलीवरी कर सकते हो, अगर आपका ट्रेडिंग कैपिटल का प्रॉब्लम है, आपके अकाउंट में लग रहे हो कि यार मेरे को पैसे का इशू है एंड मेरे को कम से करना है, तो MIS करके देख लो। बट व्हाट आई हैव थॉट कि मेरे को कम से कम, मैं उधर दिमाग लगाना नहीं चाहता, मैं दिमाग नहीं लगाना चाहता कि यार मैं जो चेंज करना है, ऑर्डर चेंज करने हैं, उसमें कोई गेस्ट आ गया या और कोई बात हो गया या मैं कहीं चला गया बाजार में, तो अला ये टेंशन चलता रहेगा कि यार ये चेंज करना है। मेरे को नहीं फर्क पड़ता, मैं MIS का डिलीवरी लेने को तैयार हूं। मतलब मैंने दिन से चेंज कर दिया काम, मैं ऐसे ही CMP रखता था, ये रखता था मतलब CNC। 10-15 दिन से मैंने काम किया कि चलो यार आई लख रो, तो अपने को बहुत कम कैपिटल की जरूरत पड़ रही है रखने के लिए। उसमें शर्मा जी ये प्रॉब्लम क्या है कि किसी दिन अगर मार्केट जैसे 2000 पॉइंट गिर गया मान लो, अभी 2000 पॉइंट गिरने पे आपके सारे के सारे स्टॉक आपके लॉन्ग हो जाएंगे। हाँ। फिर आप क्या करोगे 3 बजे के बाद में? आप जो है फिर लॉस बुक करना चालू करोगे आप। अभी CNC में मेरे को क्या एडवांटेज है कि मुझे पता है कि जितना मेरे अकाउंट में पैसा है उतने ही शेयर लेगा ना ये, उससे ज्यादा शेयर लेगा ही नहीं है, तो मेरे को टेंशन ही नहीं है ना। सही है, तो आपके ऊपर है, मतलब दिस इज योर रिस्क प्रोफाइल की आप MIS लेना चाहते हो या CNC लेना चाहते हो। ये मेरा ट्रेडिंग स्टाइल है, आपका यू कैन कीप MIS आल्सो, देयर इज नो प्रॉब्लम, एब्सोल्युटली देयर इज नो इशू। मैं तो ऐसे जनरल शेयर किया जो मैंने फेस किया था, मैंने शेयर किया सबके साथ। नहीं नहीं, यू कैन एंड देन मोस्ट ऑफ द पब्लिक आर यूजिंग MIS ओनली। मोस्ट ऑफ द ट्रेडर्स यूज MIS ओनली, बट मेरे को क्या लगा कि यार समाओ मुझे देखा कि MIS करने में मतलब मेरा जो है ना वो पोजीशन मेरे कंट्रोल में नहीं रह रहा है, मेरे को ऐसा लगा मेरे को, तो मैंने कहा यार मैं तो CNC यूज करूंगा, जितनी अपनी चादर है उतना ही पांव फैलाऊंगा मैं। मेरा ये अपना कॉन्सेप्ट है कि यार मेरे अकाउंट में पैसे नहीं है तो भैया ट्रेड मत कर, मेरे को MIS में नहीं जाने का। मेरे को बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, कंट्रोल में रहता है और ऊपर नीचे एक दिन ऊपर एक दिन नीचे, वो अपने आप आज निकल देके जाएगा। हाँ वो देखे जाते ही जाता है, मैं बता रहा हूँ ना, ये जो बढ़िया वाले शेयर है ना, जो अच्छे शेयर हैं, वो तो आपको पैसा देके जाएंगे ही जाएंगे। अब जैसे भारतीय एयरटेल हो गया, आपका ये UPL है, TCS है, ये सब तो बढ़िया शेयर है, इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। Nifty 20 है, क्या इशू है इसके अंदर? कभी भी डिलीवरी ले लो, कभी भी डिलीवरी दे दो, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो दिस इज हाउ आई एम ट्रेडिंग इट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट माई प्रेजेंटेशन। नाउ इफ यू हैव एनी क्वेश्चन एनीथिंग वी कैन डिस्कस। PKG, this giving delivery and then taking delivery, you mentioned. See, that is a concept you followed in
फ्यूचर ट्रेडिंग आल्सो एडियर यू नो व्हेन वी वर डूइंग नो फ्यूचर ट्रेडिंग में यार बताओ ना वो प्रॉब्लम वही हो रहा था कि वो पांच ट्रेड में पैसा कमाया आपने 10,000 रुपए ठीक है आपने पांच ट्रेड में 3-3 रुपए का सेट ऑफ करके आपने आपने जो है हर एक में 5,000 रुपए कमाया 15,000 रुपए कमा लिया आपने बट वो एक बार जो है ना वो ऐसा वो 30 रुपए गिरता है ना शेयर तो वो फिर वो गले की घंटी बन जाती है वो आईडीएफसी बैंक आज तक मेरे गले की घंटी बना हुआ है वो आईडीएफसी बैंक का डिलीवरी मेरे सिर पर बैठा हुआ पिछले एक साल से और वो सारा शेयर नीचे जाता जा रहा है वो 60 रुपए से आते आते 34 रुपए आ गया अब मुझे पता नहीं 34 रुपए से 30 रुपए जाएगा या 50 रुपए कब आएगा वो तो वो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर जो कि इक्विटी में वी कैन इजीली मैनेज इट तो आई एम ट्राइंग बट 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 टेकिंग नो बट टेकिंग डिलीवरी हियर आल्सो इन अल्गो यू नो इट इज सब्जेक्ट टू दैट रिस्क इज देयर व्हाटएवर यू नो सपोज फिर भी इतने तो ऑटो स्क्वायर होता ही है ना फिर भी स्क्वायर ऑफ ट्रेड इतने होते हैं आपने 1/10 रखा हुआ है तो थिंग्स आर योर कंट्रोल एक्चुअली एटलीस्ट ऐसा तो नहीं है कि आपने दो फ्यूचर ले लिया सीधा 22,000 शेयर का डिलीवरी आ गया और 22,000 को क्या करो फिर आप लेके तो मतलब इक्विटी में थोड़ा मतलब थिंग्स आर अंडर कंट्रोल एंड देन यू आर टेंशन फ्री दैट इज द मेन एडवांटेज अभी मतलब कितना टेंशन लेंगे तो वो हिसाब से मैंने कहा यार इक्विटी ट्रेडिंग जो है अगर आपका रोज का 10-15,000 रुपए आ जाए तो बढ़िया है ना यार क्या चाहिए अपने को दैट इज मोर देन एनफ तो मैं उस लॉजिक पे जा रहा हूँ मैं सो दैट इज द रीजन नाउ आई एम ट्राइंग टू हैव कि एक मेरा ऐसा सिस्टम बन जाए तो 600 रुपए वाला जो मैंने सिस्टम बनाया है ना वो सवेरे डाल के मैं सो जाता हूँ यहाँ पे अभी जैसे यूएस में प्रॉब्लम क्या है कि यूएस में आपके यहाँ जब ट्रेडिंग होता है तो हमारे यहाँ बज जाता है रात का 9 बजे तो यू कैन सी फ्रॉम 9 o'clock टू 11 o'clock अब 11 बजे के बाद में आप सवेरे 3 बजे तक कैसे ट्रेड करोगे तो मैं ये सेटअप लगा के सो जाता हूँ मैं मॉर्निंग में देख लेता हूँ हाँ आज मेरा इतना पैसा आया इतना हुआ तो दैट इज हाउ आई एम डूइंग इट एंड आई फाइंड इट क्वाइट कम्फर्टेबल यार ठीक है ना तो वो हिसाब से था जबकि फ्यूचर वगैरह में तो क्या है कि फिर आपको मतलब कंटिन्यूअसली आपको मॉनिटर करना पड़ेगा कि साला नीचे चला गया क्या ऊपर हो गया क्या अभी आपको कॉल बेचना है पुट बेचना है वो हजार इश्यू है उसके अंदर तो वो प्रॉब्लम है तो मतलब चीज अपने को ऐसी लेके आनी है कि मतलब वो ऑटोमेटिक उसको लगा के और भूल जाए और हमारा काम होता रहे अब जैसे करेंसी है अब करेंसी के अंदर आप जो है वो 2 पैसे का सेटअप लगा के आप छोड़ दीजिए 10 दिन के लिए आपको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है No, but one more point I wanted to tell you, this instead of trying IDFC and all, because, you know, we really don't know, this Mitraji and you identified some 10 scripts, you know, some time back. So can you just look into that, whether we can do algo trading in those scripts so that, you know, even if it doesn't turn out to be multi-bagger, at least, you know, we will have pride of, you know, having that in our portfolio. अभी व्हाट्सएप के ना 2 ग्रुप चल रहे हैं एक है FFE ऑयलको ट्रेडर और अभी 2-4 दिन पहले आपने स्टार्ट किया मेरे ख्याल से एक और FFE एक्सेल एल्गो ट्रेडिंग सो अभी इसमें से हमें मतलब कौन सा यूज करना है एल्गो ट्रेडर FFE एल्गो ट्रेडर जो अपना मेन ग्रुप है वो वाला ग्रुप है और वो वाला जो ग्रुप जो मैंने बनाया था वो किसी और रीजन से बनाया था मैंने तो जो मेन अपना जो है वो FFE एल्गो ट्रेडर वाला ग्रुप ही मेन ग्रुप है उसके अंदर ही अपने सारे मेंबर हैं ठीक है ना सो अगर FFE एल्गो ट्रेडर जो अपना जो शुरू से चल रहा है ना वही वाला मेन ग्रुप है और आई एम जस्ट वेटिंग फॉर ये 512 का अगर ये व्हाट्सअप ने अगर चालू कर दिया काफी कंट्रीज में तो उन्होंने 512 कैपेसिटी चालू कर दिया है और इंडिया में जैसे ही 512 लॉन्च करेंगे ना तो अपने ये सारे ग्रुप को मैं कंबाइन करके एक ही ग्रुप बना दूंगा मैं तो 512 पे फिर अपना ये काम हो जाएगा उससे तो अभी इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है वो दैट वॉज फॉर सम अदर पर्पज वो जो ग्रुप बनाया और एनी अदर डाउट एनी अदर क्वेश्चन आप ये थोड़ा ये टारगेट बेस वाली उसको थोड़ा कोशिश कीजिए आप मतलब उस माइंड सेटअप से थोड़ा काम करना चालू कीजिए यू विल रियली एंजॉय आपको मजा आएगा मैंने किया है बट अभी मेरा बहुत छोटा क्वांटिटी रखता हूं मैं क्योंकि मेरे पास इतना अमाउंट नहीं है सो जितना भी है क्या होता है जितना भी है आपका 5 लाख रुपए का है तो आप उस ब्रोकर को हर एक में 50 रुपए कमाना है तो तब आपको लगेगा कि यार मेरे को एक दिन के अंदर मुझे 1,000 रुपए आए क्या तो 50,000 रुपए अगर 1,000 रुपए देखोगे तो इट्स अ ह्यूज रिटर्न आरओआई तो बहुत ज्यादा हो गया ना आपका तो ऐसे करके आप टारगेट बनाओ
कि मेरे को इस टारगेट से, जैसे अपन ऑफिस में कैसे काम करते हैं, वी हैव अ टारगेट फॉर एवरीथिंग कि आज मेरे को इतना इतना सामान बेचना है या इतना मेरे को मेरा एओपी टारगेट है. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट दिस द पेट्रोलियम लैंग्वेज वी कॉल इज एओपी, एनुअल ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस होता है, देन वी हैव अ डेली एओपी, वी हैव अ मंथली एओपी. तो वी हैव अ टारगेट, तो अवर माइंड स्टार्ट वर्किंग इन द डायरेक्शन कि यार मेरे को आज इतना पैसा कमाना है. तो और अगर नहीं आ रहा है ना, तो देन यू विल मेक द चेंजेस, यू विल डू द ट्रायल मेथड. अभी क्या अपन ऐसे ही चल रहे हैं, किसी दिन पता चल रहा है 1000 रुपए आ गया, किसी दिन पता चलता है 2000 का लॉस हो गया, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है. तो एक टारगेट बेस से थोड़ा एक आपको आइडिया लगेगा कि हाँ आप किस डायरेक्शन में जा रहे हो आप. दैट इज व्हाट आई वांट टू से. नहीं सही कह रहे हैं, मैं भी आपकी तरह से फ्यूचर में फंस गया हूँ. तो 2-3 अभी पिछले एक हफ्ता 10 दिन से ना 2-3 फ्यूचर फंस गए थे. बड़ी मुश्किल से उसमें से मैं निकला हूँ, थोड़ा बहुत लॉस भी रह गया, बट चलो ठीक है निकल गया. अब आई थिंक ये जो है इसी पे कंसंट्रेट करना बेटर है. सीएनसी में है एटलीस्ट जो है हमारे कैपिटल के अंदर है और हमारे कंट्रोल के अंदर है. किसी दिन का मान लो नीचे जाता है, हमारा एवरेज प्राइस नीचे हो जाएगा, तो हो सकता है हमें 2-4-10 दिन वेट करना पड़े, उसके बाद ऊपर जाके तब निकले. आता ही आता है वो, मैं बता रहा हूँ, मैं गारंटी देता हूँ कि आपके निफ्टी जो 50 स्टॉक है ना, निफ्टी 50 स्टॉक में अगर आप ये करोगे तो आपको लॉस हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो शेयर वापस आना ही आना है, वापस ऊपर आना ही आना है उसको. आप देख लो ना, आप HDFC को देखो, HDFC बैंक को देखो, इन्फोसिस को देखो, TCS को देखो, TCS 32 हो गया था, वापस 3400 के ऊपर आ रहा है. रिलायंस को देखो, रिलायंस अब 24 हो गया था, वापस 2600-2700 आ गया. तो ये सारे के सारे शेयर वापस आते ही आते हैं. तो इन शेयर में काम करेंगे ना अपन, क्यों इंडिया इन्फोलाइन में काम कर रहे हैं, या क्यों अपना वो इंडिया बुल हाउसिंग में काम कर रहे हैं, क्यों हम जो है ये आइडिया टेलीफोन में काम कर रहे हैं, आइडिया वोडाफोन में, कि ज्यादा कोई भगवान भरोसा है उनका. तो मतलब बड़े शेयर में काम करोगे तो एल्गोटेटर तो उन्हीं के लिए है, वो तो आपको बढ़िया से पैसा बना के देगा. बट वही है कि अपन जो है वो ज्यादा रिटर्न के चक्कर में छोटे मोटे शेयर में फंस जाते हैं और फिर प्रॉब्लम होता है. बड़े शेयर में काम करो और आराम से अपने को रोज आप पैसा निकालने के लिए घर जाओ और शांति से बैठे. दैट इज व्हाट आई विल ट्राई. देखते हैं सर उसी तरह से. एंड द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग विद ऑल दीस बिग नेम्स इज दैट बाय शेयर प्राइस गोइंग डाउन और अप, their business is not changing in any way. They are good and they will always remain good irrespective of whether what happens in the share price. So kahin na kahin to upar aane wala hai hi. यार 100% right. अभी आप Reliance को देख लो ना, Reliance वाला शेयर 200 रुपए ऊपर गया फिर वापस नीचे आया, आप क्या समझते हो Reliance बंद हो जाएगा? या उसको मुकेश अंबानी को भी फर्क पड़ेगा? उसको कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है. तो मतलब बड़े शेयर्स में तो कभी कोई दिक्कत आने वाला ही नहीं है. एंड दिस इज एल्गोटेटर इज एब्सोल्युटली सुटेबल फॉर दोज स्टॉक. इसके लिए ना आपको टेक्निकल का जरूरत है, ना आपको कोई एनालिसिस का जरूरत नहीं है, कुछ जरूरत नहीं है. लगा के चुपचाप छोड़ दो, बस अपना वो जो है अपना क्वांटिटी को थोड़ा कंट्रोल में रखो और कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छे से आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला. ठीक है सर, देखता हूँ इसको थोड़ा सेटअप. आपने ये बोला था, हाँ बोलिए, आपने ये बोला था कि दैट ज़ेरोधा में वो डिलीवरी में जीरो है, हाउ इज दैट इंपैक्टिंग योर कैलकुलेशन इन एनी वे? नहीं नहीं, वो ये है ना कि मतलब वी आर कंपेयरिंग विद फिनवेशिया वर्सेस ज़ेरोधा. फिनवेशिया में एवरीथिंग इज जीरो, फिनवेशिया में एवरीथिंग इज जीरो, ठीक है ना. तो वहां जीरो होने की वजह से ज़ेरोधा वाज नॉट कॉम्पिटिटिव व्हेन आई वाज ट्रेडिंग इन इक्विटी, व्हेन आई ट्रेडिंग इन इंट्राडे और इन करेंसी. करेंसी में तो ज़ेरोधा बिल्कुल ही सुटेबल नहीं है, ठीक है. लेकिन डिलीवरी बेस के अंदर वहां भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो बोथ आर सेम. और जो हमने एल्गो इन्वेस्टर जो लेके आए, दैट वी हैव ब्रॉट फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट. तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आप ज़ेरोधा में करो चाहे फिनवेशिया में करो, बात एक ही है, ब्रोकरेज भी एक ही है. तो उस हिसाब से कंपेयर किया मैंने. अदरवाइज अगर आप इंट्राडे में जाओगे, या इंट्राडे में तो आपको बहुत महंगा पड़ने वाला है ज़ेरोधा, उसके लिए फिनवेशिया इज वेरी गुड. ब्रोकरेज जीरो है, नंबर ऑफ ट्रेड चुका है 1000-10,000, कोई प्रॉब्लम नहीं. जैसे इक्विटी, जैसे करेंसी में है, करेंसी में लोग एक पैसा भी ट्रेड कर रहे हैं या दो पैसा भी ट्रेड कर रहे हैं, तो इसका जो ब्रेक इवन है, करेंसी का जो ब्रेक इवन है वो है मेरा 0.019 पैसा. 0.019 पैसा इज माई ब्रेक इवन इन फिनवेशिया, जबकि मेरा ब्रेक इवन इन ज़ेरोधा इज 0.05. यानी कि जब तक मेरा 5 पैसे से ज्यादा मूवमेंट नहीं होगा करेंसी ज़ेरोधा के अंदर, मेरे को मेरा ब्रेक इवन नहीं आता है. जबकि फिनवेशिया में ओनली 0.019 पैसे में मेरा ब्रेक इवन आता है. तो इवन जो इसका जो आपका टिक साइज है वो 0.0025 है. तो अगर मैं मान लो इस बार बीड और आस में अगर बेचता रहूँ ना, तब भी मुझे पैसा निकल के आ रहा है इसमें. यानी कि आपका 75 और 75.0025 अगर आपका रेट चल रहा है, मतलब बीड आपका रेट चल रहा है 75 और आपका जो हायर रेट चल रहा है 75.0025,
तो आपका प्रॉफिट आया 0.0025 और आपका एक्सपेंस आ रहा 0.0019 तब भी आपको 0.00 से इसका फायदा हो रहा है, जबकि जीरोधा के अंदर आपको कम से कम 5 पैसा वेट करना पड़ेगा। और अगर आप आईसीआई में ट्रेड कर रहे हो तो आपको 19 पैसा का वेट करना पड़ेगा, 19 पैसा पे आपका जो है ब्रेक इवन आता है। तो इसकी वजह से वो फिनवेशा में आपको एडवांटेज था करेंसी के अंदर, बट इक्विटी डिलीवरी के अंदर दोनों में ब्रोकरेज 0 है तो आई कैन ट्रेड एनीवेयर। तो उसके लिए लॉन्ग टर्म में मुझे प्रॉब्लम नहीं, आई कैन ट्रेड फ्रॉम एनीवेयर, दैट वाज द कैलकुलेशन। बिकॉज वी हैव टू, नॉर्मली हम लोग भूल जाते हैं कि हमारे खर्चे कितने होने वाले हैं, हम लोग सिर्फ वो सामने M2M भी देखते रहते हैं, बट M2M के साथ मुझे ये भी तो देखना है मेरा खर्चा कितना हो रहा है। अभी जैसे आपका निफ्टी 20 है, अब निफ्टी 20 के अंदर आपका एक्सपेंस आता है 41 पैसा का, तो अगर आप 41 पैसा से कम का अगर सेट ऑफ लेके ट्रेड कर रहे हो तो आपको तो लॉस हो रहा है निफ्टी 20 में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो। आप हाँ इंट्राडे में कर रहे हो तो वो हार्डली 3 पैसा का आ रहा है तब तो ठीक है, लेकिन अगर आपने निफ्टी 20 का डिलीवरी लिया आज और कल बेचा तो अगर 41 पैसा का आपका अगर ब्रेक इवन नहीं है तो आपको तो निफ्टी 20 में लॉस हो जाएगा। सो दैट कैलकुलेशन यू टू कीप इन माइंड कि मेरा ब्रेक इवन कितना है। मैंने एक स्लाइड जो है ग्रुप में शेयर किया हुआ है कि हर एक ब्रोकर का कितना मेरा ब्रेक इवन है, जीरोधा का कितना है, आईसीआई का कितना है, वो मैंने शेयर किया हुआ है उस स्लाइड में, ब्रेक इवन कितना है, सो दैट वी शुड चेक अवर ब्रेक इवन आल्सो। ओके एक क्वेश्चन है, सपोज दिस 1/5 लॉट ऑफ निफ्टी बेस बाइंग एंड यू नो करेस्पोंडिंग मंथली ऑप्शंस को सेल करके उसका कुछ ब्रेक इवन में यू नो अभी जो एल्गो ट्रेडर है वो तो इंडिविजुअल रूपे काम कर रहा है ना पूरा, तो इसमें बहुत डिफिकल्ट है ये आरओआई निकालना कि भाई मैं इसको उससे सेट ऑफ कराऊं कि मैंने 5000 निफ्टी 20 ले लिया और निफ्टी का मैंने फ्यूचर बेचा तो कितना होगा, तो वो दोनों सेपरेट कैलकुलेशन चलेगा। मतलब यू कांट हैव अ इंटरलिंक तभी होगा जब मेरा वो दोनों साथ साथ ट्रेड हो मेरे, कि मेरे 5000 ये आ गए और मेरा उधर से मैंने फ्यूचर बेच दिया, देन इट विल बी अ पेयर ट्रेडिंग। आई एम टॉकिंग अबाउट द ऑप्शंस, ओके सपोज आई एम टॉकिंग अबाउट 1/5 ऑफ द लॉट्स एंड सपोज यू नो 1 लॉट ऑफ कॉल ऑप्शन सपोज सेलिंग, तो वो किसी जगह में वो ब्रेक इवन हो जाता है, उसमें ब्रेक इवन तो आ जाता है पर उसमें प्रॉफिट ज्यादा नहीं आ रहा है। मैंने कोशिश किया वो तो मतलब निफ्टी 20 में बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं आया उसमें, मतलब 1-1.5% का रिटर्न आ रहा है उसके अंदर महीने का, तो जबकि मेरे इक्विटी में बहुत ज्यादा रिटर्न आ रहा है, तो मैंने कहा यार कि ये प्रोडक्ट जो है मेरे को इतना सुटेबल नहीं लगा मेरे को। हाँ आ जाता है आपका 1.5% का रिटर्न आ रहा है उसके अंदर कि आपने निफ्टी 20 ले लिया और उसके अगेंस्ट में आप जो है उसकी कॉल बेचते जा रहे हो या पुट बेचते जा रहे हो एंड देन यू आर टेकिंग द डिलीवरी और गिविंग द डिलीवरी, यू विल गेट अ रिटर्न, रिटर्न आएगा लेकिन वो 1-1.5% से ज्यादा नहीं आने वाला है, और जबकि मेरे को इक्विटी में ट्रेड करके मुझे ज्यादा रिटर्न आ रहा है। ओके इसलिए देन आई फोकस इन दैट वन। मेरा निफ्टी 20 का भी एक देखा होगा आपने, द वन रो वाज द निफ्टी 20 आल्सो। तो निफ्टी 20 में आई विल प्रीफर सेलिंग 600 बाय और सेल विद एवरी 1 रुपी, तो उसमें मेरे को 600 रुपए आता है, तो आई थॉट कि द माय 600 रुपीस इज मोर वैल्यूएबल देन माय कॉल पुट वाला जो है। आई थिंक नाउ वी कैन स्टार्ट बिकॉज़ इट्स ऑलरेडी फॉलन टू सम 16000 नाउ निफ्टी 20 कैन बी परचेस्ड इन नाउ द टाइम हैज कम नाउ इट्स ऑलरेडी फॉलन 2000 तो अभी जो कॉल खरीदने का टाइम आ गया है जो है थोड़ा सा जो है, नहीं तो एक एक कॉल भी खरीदोगे ना तो उसमें जाने में तो कितना जाएगा 1000 रुपया और आने में आपको 10000 रुपए हो सकता है। एग्जैक्टली हाँ, तो यू कैन बाई निफ्टी का जो थोड़ा सा जो है ओटीएम वाला कॉल बाई करो तो अच्छा है, यू कैन बाई इजिली नाउ। हाँ 50 रुपए तक अगर आपको मिल रहा है ना तो 50 रुपए लगा तो कितना 50 × 50 2500 रुपए लगा तो जाने में 2500 रुपया और अगर मार्केट थोड़ा सा घूम गया तो इजिली आपको 15-20 हजार रुपए आ जाएगा, तो वो है दैट इज राइट। एक्चुअली काफी लोग अपने जो जयपुर के जो सोम शर्मा है वो तो मास्टर है इसके अंदर, ही ओनली डू द मतलब ऑप्शन का बाइंग करते हैं वो, जब भी मार्केट गिरेगा तो कॉल बाई कर लेंगे ओटीएम का या वो पुट बाई करेंगे जब वो मार्केट ऊपर जाता है, एंड ही इज मेकिंग ह्यूज मनी इन दैट वन, ही इज अ मास्टर इन दैट वन। तो मैं सकता हो सकता है कि नेक्स्ट वाला या आगे वाला जो है वेबिनार उनको बोलेंगे, ही विल टेक दैट वेबिनार। सर एक वेबिनार और आज 12th के लिए मेरे ख्याल से सेटअप किया था जिसमें फ्यूचर्स का एडजस्टमेंट्स के लिए कोई एक जेंटलमैन करने वाले थे, वो यही वाला था, वो उन्हीं का था ये, आज उन्हीं का करने वाला था, लेकिन आज ये एल्गो इन्वेस्टर ने वो लॉन्च करना था
तो इसलिए फिर वो आज वाला नहीं रखा, तो हो सकता है नेक्स्ट संडे को बोलता हूँ वेदर वेदर यू रेडी टू गे, तो वो फ्यूचर और ऑप्शन का वही बताने वाले थे वो द सेम सोम शर्मा सोम शर्मा वो मास्टर है उसके अंदर सोम शर्मा जयपुर के हैं एंड उन्होंने कल ही मैसेज डाला था ही स्टार्टेड विद 50,000 रुपीस अराउंड आई थिंक 10 ईयर बैक एंड टुडे ही हैज अ ट्रेडिंग कैपिटल ऑफ 26 करोड़ मतलब इन ए पीरियड ऑफ 10 और 15 ईयर ही जनरेटेड ऑलमोस्ट 26 करोड़ बाय सेलिंग बाय बाइंग ऑप्शंस ओनली निफ्टी ऑप्शंस बाय करता है यूजुअली पीपल मेक मनी इन सेलिंग एंड